Hello everyone and welcome to the fourth edition of Lift India Filmotsav and Awards World Cinefest 2020, a virtual meet. And today we are in conversation with a very renowned film journalist, Mr. Ajit Rayji. We are proud to announce that he has been conferred with Lift India Honor 2020 for film journalism. So we would like to give a brief introduction of Mr. Ajit Rayji. Ajit Rayji is one of the leading film and theater critic and cultural journalist of India, with wide and vast experience of more than 30 years in almost all leading national newspapers, reputed journals, electronic media, as well as on cinema. Theater, literature, and cultural discourses, having over 5,000 published articles in film and cultural journalism. Some of his innovative reports have been debated in Indian Parliament too. He has been a film critic with Jansatta, The Indian Express, and served as editor of Rang Prasang, an international journal of cinema and theater, National School of Drama, Ministry of Culture, and Government of India. He's also founder editor of Drishyantar, a monthly magazine of cinema, TV, culture, and media by Doordarshan Ministry of IND, Government of India. He has been invited to deliver lectures on Indian culture, theater, cinema and society by United Nations, New York, UNO, British Parliament, London President House, and Tehran, Iran. And also, the Cannes Film Festival, the most prestigious festival in the world, granted Ajit Rai the top priority press badge. Yes, press badge, considering him one of the most important critics of the world. He has been covering Cannes Film Festival and many other international film festivals and IFFI Goa since 2004. He has been a jury member for IFFI Goa on four occasions. He is well known for starting international film festivals in Raipur, Haryana, Azamgarh, Sweden, and Russia in collaboration with respective governments. Currently, he's also writing a book on Hinduja family and Indian cinema. It's a global cultural journey of about 1,200 Hindi films introduced to world by Hinduja family. He has been awarded with Jay Prakash Narayan International Award for Journalism, that is in Delhi, 2020. Nat Samrat Best Theatre Critic Award, again in Delhi, 2020. Rang Samiksha Samman Ashirwad Rang Mandal in Bihar, 2018. Rang Samiksha Samman Abhinav Rang Manch Hisar Haryana 2016. Natya Samiksha Samman Manch Rang Manch Amritsar Punjab 2010. Kala Samiksha Samman Abhinav Rang Mandal Ujjain Madhya Pradesh 2008. So yes, we have with us, right in front of us, the founder of Lift India, Mr. Riju Bajaj, and I welcome with my wholeheartedness the renowned, Bachcha of journalism, Mr. Ajit Rayji. Welcome, both of you, sir. Welcome to the show. Thank you, Madhvi, for a lovely introduction and a very prolonged speech. I guess we didn't burden you with a lot of words. No, actually, it's a pleasure for me to read so much of achievements that sir had been, conferred with. And it's great to reach
In fact, reached so many achievements and awards, and also he has worked a lot. So it is definitely worth it to read more about him, actually, I must say. So welcome, Ajit ji, to Lift India. Ajit ji, your video is breaking. No, I am listening to you. Your voice is clear. Yes. Okay. We had a slight glitch in the video. It's okay. We welcome you to Lift India family, Ajit ji, and we are honored that you have accepted our honor for the film journalism for this year at such a short notice. I know you have been traveling all over the world in past 1 month, and you've just been back from Egypt. तो हम ये जानना चाहेंगे अजीत जी कि आपके जो जर्नलिज्म का जो सफर है ये कैसे शुरू हुआ कि एक जनरली जब हम बात करते हैं कि कला क्षेत्र में आदमी के आने की तो बात होती है या तो वो कलाकार मतलब अभिनेता बनना चाहता है या निर्देशक बनना चाहता है या लेखक बनना चाहता है या शायद संगीत या गायन में जाएगा या चित्रकला में जाएगा तो ये एक समीक्षक बनना जो है एक कोई किसी की चाहत तो नहीं होती है ज्यादातर लोगों में मैंने ऐसे देखा है वो सफर में बन जाते हैं तो आपके साथ क्या रहा देखिए मैं बिहार के एक बहुत पिछड़े गांव से सामंती परिवार से निकला हूं बक्सर इलाके से जहां डुमराओं के महाराजा 2 बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे नेहरू के जमाने में तो उस इलाके में हमारे घरों में जिस तरह से कहा जाता है या तो पॉलिटिशियन बनिए या आईएएस आईपीएस बनिए लेकिन मुझे मैं बीबीसी सुनता था रेगुलरली और मेरे आदर्श कैलाश बुधवार थे जो बीबीसी के हेड हुआ करते थे उन दिनों और बहुत सारे लोग जो थे उसमें फिर मुझे लगा कि मुझे जर्नलिस्ट ही बनना है लेकिन जर्नलिज्म हमारे घरों में एक आवारा गर्दी मानी जाती थी और इसे कोई प्रोफेशन नहीं माना जाता तो वो मेरे पिताजी आज भी बहुत दिनों तक अभी तक वो नहीं समझ पाए कि मैं आखिर करता क्या हूँ हमसे हमारे रिश्तेदार और सारे लोग ये सवाल पूछते थे कि ठीक है तुम अखबार में लिखते हो और टेलीविजन में काम करते हो लेकिन तुम आखिर करते क्या हो और फिर तुम कितने पैसे कमाते हो ये सारी चीजें होती थी लेकिन वहां से इंटरेस्टिंग है कि आगे तो कुछ सुनना ही हो या ना हो बट ये इंटरेस्टिंग है कि आज तक उनको ये नहीं पता कि आप ना नहीं पता जबकि वो इंजीनियर 67 में जी जबकि वो 67 में इंजीनियरिंग पढ़कर इंजीनियर होकर फिर खेत हमारे पास 300 एकड़ जमीन थी तो मेरे ग्रैंडफादर ने उनको नौकरी नहीं करने दी उस समय 1200 रुपये तनख्वाह थी इंजीनियर की तो उन्होंने कहा कि मैं 2000 रुपये महीना तुम्हें गांव में ही दूंगा तुम ये 300 एकड़ जमीन संभालो जमींदारी और इसके बावजूद अंग्रेजी का अखबार हमारे घर में आता था इंडियन नेशन तो मैंने अच्छा उस समय उन लोगों के कॉन्ट्रैक्ट थे हमें राइफलें चलाना सिखाया गया सारी चीजें सिखाई गई तो मैंने कहा मुझे राइफल नहीं चलाना मुझे कलम चलाना है और इसके लिए मैं खेतों में रात में जाकर और खेतों के बीच मैं प्रेमचंद के उपन्यास पढ़ता था टार्च की रोशनी में क्योंकि बिजली होती नहीं थी उसके बाद फिर मुझे लगा कि इस जहालत से यदि मुझे मुक्ति पानी है तो मुझे दिल्ली आना है एंटोन चेखव की कहानियां है थ्री सिस्टर्स जिसमें 3 बहनें मास्को से दूर हैं और वो मास्को जाने का सपना देखती हैं क्योंकि उनकी जिंदगी की ऊब और थकान केवल मास्को में जाकर दूर हो सकती थी मेरे लिए दिल्ली मास्को और लंदन से बेहतर शहर था और मैं चाहता था किसी तरह दिल्ली आऊं तो उन दिनों फिर एक मेरे पिताजी के रिश्तेदार एमएलए हुआ करते थे उन्होंने मुझे हिंदुस्तान टाइम्स के दफ्तर भेजा और उनके रिश्तेदार वहां चीफ रिपोर्टर थे और उन्होंने कहा कि तुम जाओ और तुम्हें रिपोर्टर बना देंगे मैं वहां गया उन्होंने मुझे देखते ही और मुझे एक आर्टिकल लिखवाया मैंने लिख दिया और मैं हिंदुस्तान टाइम्स का रिपोर्टर बन गया अब उसके बाद क्लैश तब शुरू हुआ जब मैं एमएलए साहब के खिलाफ भी खबरें लिखने लगा तो उनको लगा कि तुम ये क्या करते हो तुम एमएलए साहब पर कुछ खबर नहीं करते तो एक दिन हिंदुस्तान पटना के दफ्तर में मैंने एडिटर से कहा कि अच्छा मैं रिपोर्टर हिंदुस्तान अखबार का हूँ कि एमएलए का हूँ तो उन्होंने उसी दिन से मुझे निकाल दिया नौकरी से फिर उसी समय टाइम्स ऑफ इंडिया पटना में शुरू हुआ और उसमें हमारे मित्र इकबाल रब्बी और आलोक मेहता एडिटर होकर गए थे किरण शाहीन भी तो तब फिर मैं हिंदुस्तान से नवभारत टाइम्स में शिफ्ट हुआ वहां और नवभारत टाइम्स ऑफ इंडिया का इतना मॉडर्न इन्वायरमेंट था पटना में
कि पटना में पहली बार लड़कियां अखबार में काम करने जाती थी, वो टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप में जाती थी, उससे पहले लड़कियां अखबार में काम नहीं करती थी। ये 1990 की बात है, आपको मैं बताऊं 89-90 की बात है, जी, जी। ज्यादा दिन नहीं हुआ। उसके बाद फिर मुझे था दिल्ली आना है किसी तरफ, तो मैंने एक बीबीसी पर इंटरव्यू सुना कि एनसीईआरटी में एक गाइडेंस काउंसलिंग का कोर्स होता है, उसमें एडमिशन हो जाने से दिल्ली में नौकरी मिल जाती है। तो मैंने कहा चलो मैं एग्जाम दे देता हूँ। मैं एग्जाम दिया, मेरा सिलेक्शन हो गया, क्योंकि मैं पढ़ने में बहुत ब्रिलियंट था, मैंने दो सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री ली साइकोलॉजी से मैंने मास्टर डिग्री ली डिवीजन हर थ्रूआउट यू हैव बीन अ फर्स्ट डिवीजन होल्डर It'll be great, Madhuri, if you could read out his educational qualification, because it's quite, it'd be interesting for the viewers to know that. To connect it, right. Yes. So let me read the educational qualifications. So it's like MA in psychology, 1989 mein, first division. Wow. MA in journalism and mass communication, 2007, first division. Mujhe jealousy ho rahi hai, sir. Note, Ajit Rai ji always got first division and first class throughout his education, right from the class 1 to 12. He's in BA honors and MA. And of course, when coming to professional qualifications, it's diploma in psychoanalysis, educational, vocational guidance and counseling. First division again, I'm jealous again. 1993, NCERT, Delhi, New Delhi. Diploma in Journalism, again, First Division, 2006, Kurukshetra University. Diploma in Film Appreciation, First Division, 2003, Film and Television Institute of India, FTII, Pune. Thank God, ye First Division nahi hai. और दूसरी मेरी जो दूसरी मेरी ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि आप कैसे फ्रॉम साइकोलॉजी यू हैव कम इनटू जर्नलिज्म। हाँ, ये दिल्ली में हुआ। उसमें क्या था कि हमारे गुरु प्रोफेसर रामगोपाल बजाज अक्सर ये कहते थे कि हाँ, उन्हीं के कारण मैं थिएटर की जर्नलिज्म में आया और अंकुर जी के कारण सिनेमा की जर्नलिज्म में। तो और ये बात हम बिल्कुल नहीं जानते बजाज साहब से। जी हाँ, हम भी नहीं जानते, ये बात बिल्कुल नहीं जानते थे हम नहीं। और ये दोस्ती लड़ाई से शुरू हुई जी। अच्छा, उसमें क्या था कि वो कहते थे मुझसे हमेशा कि अजीत जी, ये नाटक सब हिंदी में करते हैं और ब्रोशर अंग्रेजी में क्यों छापते हैं, अंग्रेजी में क्यों बोलते हैं, आप अंग्रेजी में करो। तो हिंदी नाटक हिंदी में, उसी तरह से हमारा सिनेमा हिंदी में बनता है लेकिन उसके सारे डिस्कोर्सेस अंग्रेजी में होते हैं। तो मैंने तय किया कि मुझे हिंदी में सब करना है। मैं अंग्रेजी मीडियम से साइकोलॉजी में मास्टर डिग्री मैंने ली थी, तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे हिंदी जनता को ये वर्ल्ड सिनेमा, वर्ल्ड थिएटर, ये सब बताना है। तो उसमें फिर मैं दिल्ली आ गया, एनसीईआरटी में मैंने पढ़ाई की खूब डूब कर। उसके बाद मुझे गाइडेंस एंड ऑफिसर की बड़ी अच्छी नौकरी मिली दिल्ली सरकार के शिक्षा मंत्रालय में, बिना अप्लाई किए, क्योंकि उस समय हमारा मेरिट इतना हाई था और एनसीईआरटी ने रिकमेंड किया। आप जानते हैं एनसीईआरटी देश की बहुत प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन है एजुकेशन की, जिसको पढ़ पढ़ कर लोग आईएएस आईपीएस बनते हैं, जिनकी किताबें। तो एनसीईआरटी ने रिकमेंड किया और मेरी नौकरी लग गई। फिर वहां जो मैंने बोरियत देखी और मैंने सोचा कि इसमें तो मेरे सारे सपने ही खत्म हो जाएंगे। 9 से 6 बजे तक मैं दफ्तर में बनकर, ऑफिसर बनकर बैठा रहता था, मेरी शामें खत्म हो गई थी। तो मैं अपने चीफ रिपोर्टर हिंदुस्तान में थे रमाकांत गोस्वामी, उनके पास गया। मैंने कहा आपने मुझे फंसा दिया, I don't want this government job. एक दिन मैंने अपना थैला उठाया और गवर्नमेंट ऑफिस से निकला तो वापस मैं गया ही नहीं। उसके बाद लोग कहते रहे इतनी सैलरी, ये सब कुछ नहीं था। लेकिन दिल्ली में पहली नौकरी मुझे अच्युतानंद मिश्र ने दी थी, जब टाइम्स ऑफ इंडिया में 94 के 9 सितंबर को मैंने अपनी दिल्ली वाली पारी शुरू की थी। तो उसमें फिर 21 मार्च 1996 को प्रोफेसर रामगोपाल बजाज एनएसडी के डायरेक्टर थे और उन्होंने कन्वोकेशन फंक्शन रखा था नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में, और मुझे उसको कवर करने का उसमें मिला था, असाइनमेंट आया था। लेकिन मैं टाइम्स ऑफ इंडिया के ऑफिस जाकर वो इन्विटेशन कार्ड लाना छूट गया था
और राजेंद्र यादव के साथ मैं कार में बैठकर आ गया गेट पर। नसरुद्दीन शाह को उस समय पेश करना था बड़े भाई साहब, और धर्मवीर भारती को कन्वोकेशन लेक्चर देना था नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अभिमंच सभागार में। मारा मारी थी, चारों ओर से सिक्योरिटी थी और कोई मुझे जाने ही नहीं दे रहा था। तब मैंने हंगामा करना शुरू किया, और हंगामा करना शुरू किया तब तक प्रोफेसर रामपाल बजाज आए और उन्होंने कहा कि तो आप अपना इन्विटेशन कार्ड क्यों छोड़ गए। तो मैंने कहा छोड़ गया तो छोड़ गया, कोई आप मुझ पर एहसान करेंगे, मैं आपको कवर करने आया हूं, मुझे नहीं कर ये सब करना। तब तक प्रसन्ना आए उधर से और प्रसन्ना ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और उन्होंने ले जाकर आगे की सीट पर अपनी सीट पर मुझे बिठा दिया। यहां से ये पहला दिन था, ये 21 मार्च 1996, जब पहली बार मैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में गया था। और वहां की जो हुकूमत थी और सब कुछ देखकर मैंने तय किया कि एक दिन ये सारे लोग मेरे साथ होंगे जो मुझे जाने से रोक रहे हैं। और उस समय एक बचपना था, मैंने कहा कि एक दिन मैं पूरे एनएसडी पर राज करूंगा, ऐसा मैंने सोचा। तो क्योंकि मुझे कोई नहीं जानता, एक चपरासी भी आपको भगा देता था एनएसडी में, इतना उन लोगों का एरोगेंस था। तो मुझे जाने ही नहीं दे रहे थे नसरुद्दीन शाह का। मैंने शो किया, मैंने नवभारत टाइम्स में वो रिपोर्ट किया वहां से। उसके बाद फिर इमरजेंसी की 25वीं बरसी पर जनसत्ता, फिर मैं जनसत्ता में आ गया था, तो जनसत्ता ने कोई विशेषांक निकाला तो मुझे कहा गया कि प्रोफेसर रामगोपाल बजाज का इंटरव्यू करो। अब मैं प्रोफेसर रामगोपाल बजाज से इतनी लड़ाई कर चुका था, उन्हीं का इंटरव्यू करने के लिए मुझे भेजा जा रहा है। तो मैंने कहा कि ठीक है, मैं डरते डरते एनएसडी डायरेक्टर के कमरे पर गया। तो वहां प्रोफेसर सी डी तिवारी थे, उनके पीए, उनसे मैंने कहा कि प्रोफेसर बजाज ने मुझे अपॉइंटमेंट दिया है, उनका इंटरव्यू करना है इमरजेंसी पर। तो उन्होंने फिर बजाज साहब को फोन किया। बजाज साहब उस समय रविंद्र भवन में थर्ड फ्लोर पर रिपर्ट्री का ऑफिस था, उसमें बैठे थे क्योंकि रिपर्ट्री के भी इंचार्ज थे। तो उन्होंने फोन किया और कहा कि लीजिए बजाज जी, आपसे बात करना चाहते हैं। मैंने डरते डरते फोन उठाया, कभी वो जानते नहीं। तो उन्होंने कहा अजीत जी कहना, मुझे वाक्य उनका याद है इतने पुराना, अजीत जी कैन आई गेट यू दिस साइड। अब मेरी समझ में दिस साइड क्या होता है। तो फिर शिवाजी जी ने कहा कि अरे वो आपको रिपर्ट्री के दफ्तर में बुला रहे हैं। तो मैं दफ्तर में गया, वो पहली मुलाकात प्रोफेसर बजाज से मेरी हुई। तो उसके बाद हुई, चलो ठीक है, इंटरव्यू छप गया जनसत्ता में। उसके बाद बजाज जी ने प्रयाग शुक्ल को असीमित अधिकार, अनलिमिटेड पावर्स दे रखे थे लिटरेचर के और लिटरेरी प्रोग्राम्स के, और उसमें प्रयाग जी सारे अपने राइटर्स को बुलाते थे, वही कलावादी आर्टिस्ट और ये सब। तो मैंने अपने कॉलम में लिखा कि 20 राइटर्स की लिस्ट दी और कहा कि इन राइटर्स का क्या दोष है, क्या गुनाह है कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा इनको नहीं बुला रही है। तो उसमें बड़े बड़े कमलेश्वर थे, मनोहर श्याम जोशी थे, राजेंद्र यादव थे, बहुत सारे लोग थे, उनका नाम मैंने दिया। तब जी मैं गया तो अच्छा, उस समय जनसत्ता बहुत बड़ा अखबार हुआ करता था, एक्सप्रेस का। तो उसमें फिर बजाज जी ने कहा कि अच्छा तो आप तय करेंगे कि मैं किसको एनएसटी में बुलाऊं और किसको नहीं बुलाऊं। मैंने कहा नहीं, आप ही तय करेंगे, लेकिन मुझे सवाल उठाने का तो हक है ना। तो अंकुर जी ने कहा ठीक है, बात आई गई हो गई। उसके बाद एक दिन मैं देवेंद्र राज अंकुर से मिलने गया। अंकुर जी बजाज जी के सबॉर्डिनेट थे एक तरह से, वो भी प्रोफेसर एक्सटेंशन थे। तो बजाज जी ने मुझसे कहा कि अजीत जी, मैं आपको पढ़ता रहा हूं, आप अच्छा लिखते हैं, आप थिएटर की पत्रकारिता क्यों नहीं करते। तो मैंने कहा कि ये तो आइडिया ही नहीं आया बजाज साहब। तो उन्होंने कहा कि नहीं चलिए, 2000 की बात थी और वो भी मैंने अपने लिखा था कि किस डेट को वो। तो पहली बार हवाई जहाज से प्रोफेसर रामगोपाल बजाज मुझे लखनऊ ले गए, जहां उस समय ये रमेश पोखरियाल निशंक जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, वो उस समय यूपी के कल्चर मिनिस्टर थे, और बजाज साहब को एनएसडी की एक 1 मंथ वर्कशॉप को कल्मिनेट करना था, उसका समापन समारोह होना था। तो बजाज जी मुझे वहां ले गए और उस समय मैंने पहली बार जनसत्ता के लिए थिएटर की रिपोर्टिंग शुरू की, और वो रिपोर्टिंग जनसत्ता में बहुत लंबी रिपोर्टिंग, वो मैंने जारी किया था अभी नेट पर, कि मेरी पहली रिपोर्टिंग जो रामगोपाल बजाज के भाषण की रिपोर्टिंग थी। और बजाज साहब ने इतना उम्दा भाषण दिया उस आयोजन में कि मैं तो दंग रह गया। मैंने कहा कि ये थिएटर डायरेक्टर से ज्यादा तो फिलोसफर लग रहे हैं हम। और फिर हमारी दोस्ती प्रोफेसर रामगोपाल बजाज भी डांट चुके हैं फिर ऐसी दोस्ती हमारी रामगोपाल बजाज से हुई कि फिर वो अपने घर पर बुलाने लगे, फिर मैंने उनकी बायोपिक पर थोड़ा काम शुरू किया। फिर बात ये हुई कि
कि अजीत जी मैं डायरेक्टर हूं तो अभी बहुत सारी बातें मैं कह नहीं सकता, जब मैं रिटायर हो जाऊंगा फिर बोलूंगा। और रिटायर होने के 20 साल बाद अब नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ने मुझे कमीशन किया है कि मैं रामगोपाल बजाज की बायोपिक लिखूं, तो वहां से थिएटर की पत्र शुरुआत हुई। फिर उन्होंने अंकुर को डायरेक्टर बनवाने में बजाज जी का योगदान था, और देवेंद्र राज अंकुर जब डायरेक्टर बने तो अंकुर के घर मुझे बजाज जी साहब ले गए, और उनके घर में जहाँ की हॉस्टल एनएसटी का हुआ करता था लड़कों का, वकील लेन में, और उन्होंने कहा कि अजीत जी बहुत अच्छे टैलेंटेड जर्नलिस्ट हैं, आप इनको एनएसटी से जोड़िए। और उस समय फिर एनएसटी से जो मैं जुड़ा, तो अभी तक 20 साल से नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में विभिन्न कैपेसिटी में, मैंने डिफरेंट कैपेसिटी में जुड़ा हुआ हूँ। तो वहां से मेरी थिएटर का की जर्नलिज्म शुरू हुई। फिर एक ही इसमें एक आखिरी बात कर दूं कि वर्ल्ड रिकॉर्ड एक मैंने बनाया थिएटर की जर्नलिज्म में। आप देख लीजिए, गूगल पर सर्च कर लीजिए कि वर्ल्ड में कोई एक जर्नलिस्ट जिसकी लगातार 25 दिन थिएटर रिव्यू छपी हो। तो मेरे लिए एक चैलेंज था कि विदाउट द ब्रेक मुझे 25 दिन 25 डेज रिव्यू लिखनी है, और वो भारत रंग महोत्सव था 2009 का, जिसमें, और संजोग से भारत रंग महोत्सव भी प्रोफेसर रामगोपाल बजाज ने ही शुरू किया था, तो उसमें हम लोगों ने 25 दिन जाकर लगातार जनसत्ता ने मेरी थिएटर रिव्यू छापी थी। वो एक थिएटर की डिसीजन में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था। जी रिजु जी, लिफ्ट इंडिया फिल्मोत्सव भी उसी भारंगम पे आधारित है जो भारंगम शुरू किया उन्होंने नाटक के क्षेत्र के लिए। हमने लिफ्ट इंडिया फिल्मोत्सव लिफ्ट इंडिया शुरू किया जिसमें सभी विधाएं हैं, लिटरेचर भी है, फिल्म भी है, नृत्य कला भी है, फैशन भी है उसके अंदर, पेंटिंग्स भी है, फोटोग्राफी भी है, म्यूजिक भी है, नाटक भी है, म्यूजिक एंड सॉन्ग इसमें आ जाता है, एंड टैलेंटेड भी है। तो जो लिफ्ट का जो फुल फॉर्म है वो ही अपने आप में संपूर्ण है, जिसके जैसे कि हम कहते हैं कि इट्स नोन एज लिटरेचर इल्यूजन फिल्म फ्रेम थिएटर, दिस इज द फुल फॉर्म ऑफ लिफ्ट। तो इसमें सभी विधाएं आ जाती हैं, और ये इंस्पायर ही भारंगम के थ्रू हुआ था। और मुझे क्योंकि हम ये प्राइवेटली कर रहे हैं, इसमें कोई गवर्नमेंट योगदान तो है नहीं, गवर्नमेंट योगदान अगर रहता तो शायद हम इसे और बेहतर तरीके से भी कर सकते थे, लेकिन उसमें फिर उनकी अपनी खामियां भी रह जाती हैं, कुछ दिक्कतें आती हैं उस तरह के योगदान में जो हम इससे थोड़ा सा बचना चाहते हैं। बहरहाल ये मुद्दा एक थोड़ा सा अलग हो जाता है। आप बात कर रहे थे कि जो आपकी जो लड़ाई शुरू हुई थी कि कुछ लोग जिनको आप इंक्लूड करना चाह रहे थे, जिनको कभी शामिल नहीं किया जाता था अपने लेखन के लिए या लेखन में, उनको आप जरूर लाइमलाइट में लाना चाह रहे थे, जैसे कि आपने रंग प्रसंग से आप जुड़े जो राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय ने शुरू किया, और उसमें शायद जहां तक मुझे याद है कि आपने कुछ 20-25 आर्टिकल, 20-25 नए नौजवानों पर उसके बारे में बज्जू भाई ने उसका नाम दिया था रंगमंच के चंद्रगुप्त। मतलब जो लोग 10 साल बाद थिएटर के बड़े बड़े हस्ती होने वाले हैं उनको हमने आइडेंटिफाई किया ऑल इंडिया, और उन पर आर्टिकल स्पेशल कमीशन करके लिखवाए, और फिर मैंने छापा रंग प्रसंग। लेकिन इससे पहले बज्जू भाई का एक जो मैं सुनाना चाहता हूं, जिससे ये अंदाजा होता है कि उनके मन में विद्वानों के प्रति और थिएटर क्रिटिक के प्रति कितनी रेस्पेक्ट थी। उस जमाने में मैं गोवा फिल्म फेस्टिवल आता था कवर करने, तो हमारे पास पैसे नहीं होते थे उस समय हवाई जहाज के और ये सब के, तो हम लोग ट्रेन में आते थे गोवा दिल्ली से। ये 2006 की बात है जब बजाज साहब डायरेक्टर नहीं थे एनएसडी के, अंकुर जी डायरेक्टर थे। तो बजाज साहब थर्ड ईयर एनएसडी में स्टूडेंट प्रोडक्शन कर रहे थे दो नाटक एक साथ, आषाढ़ का एक दिन और खामोश अदालत जारी है। तो यहां से 3 तारीख को फेस्टिवल 3 दिसंबर को खत्म होता था, और हम 3 की रात में 4 को राजधानी पकड़ते थे और 5 को दिल्ली पहुंचते थे, ऐसा शेड्यूल था। बजाज साहब के प्रोडक्शन का आखिरी शो 3 और 4 को था। अब उन्होंने मुझसे पूछा कि आप शो देखेंगे ना और ये सब, तो मैंने कहा हाँ देखूंगा, लेकिन मैं नहीं देख सकता क्योंकि मैं तो पहुंचूंगा ही, राजधानी से आ रहा हूँ और दिल्ली लेट से पहुंचूंगा। बजाज साहब ने तुरंत तिवारी को बुलाया और मेरा कहा कि तिवारी जी, अजीत जी का ट्रेन का ये टिकट ले लीजिए और इसको कैंसिल कराइए, और मेरे पर्सनल अकाउंट से अजीत जी का हवाई जहाज का टिकट कराइए गोवा से दिल्ली।
अजीत जी आप ही नहीं मेरा नाटक देखेंगे तो मैं नाटक कर किस लिए रहा हूं। कितना बड़ा सम्मान बजाज साहब ने मुझे दिया, एक थिएटर टिका, उन्होंने मुझे हवाई जहाज का टिकट करवाया अपनी जेब से, और फिर मैं गोवा से हवाई जहाज से दिल्ली पहुंचा, फिर मैंने दोनों शो देखे और दोनों शो पर मैंने जनसत्ता में रिव्यू लिखी थी। ये प्रोफेसर रामगोपाल बजाज हैं, ऐसे मैं ये बताना जरूर चाहता था। मैं ऑलरेडी उनकी डांट खा चुकी हूँ और उनका प्यार भी देखा है मैंने, सो आई नो वो मिक्स एंड ब्लेंड ऑफ बोथ है, यू नो, एंड ही इज आई मस्ट से handsome gentleman, आज मैं को handsome gentleman बोलती हूँ। हाँ नहीं नहीं वो है, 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 है। तो अजीत जी ये जो नाट्य समीक्षा है इसके लिए आपने क्या तैयारियां की कि आपको कोई नाटक ज्यादा देखने पड़े, उनकी समझने के लिए कोई स्पेशल कोर्स आपने किया, या ये कुछ कहते हैं कि ऊपरी जिसको हम बोलते हैं या अंदरूनी एक जिसको टैलेंट हम बोलते हैं, ऊपरी परत आपने टटोली इसमें बजाज साहब फिर उसके बाद बॉम्बे चले गए और बजाज साहब एनएसटी से बाहर चले गए तो मेरे गुरु बने देवेंद्र राज अंकुर। अंकुर जी ने मुझे पढ़ाया एक तरह से, और मैं आज सौभाग्यशाली हूं कि जितना मैं 3 साल एनएसडी में एडमिशन लेकर नहीं पढ़ पाता, क्योंकि देखिए नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में आप ही पढ़े हैं, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आपको इंटेलेक्चुअल नहीं बनाता, आपको एक आर्टिजन बनाता, आपको एक परफॉर्मर बनाता है। आप बहुत एक्सलेंट नाटक कर सकते हैं लेकिन सोच सके एक्सलेंट तो ये एनएसडी नहीं करता, लेकिन मेरा तो फील्ड इंटेलेक्चुअल का था। तो मैं अंकुर जी ने कहा क्या करोगे एडमिशन लेकर और चलो तुम किताबें पढ़ो, तो अंकुर जी ने मुझे थिएटर की एक एक चीज बताई, और सबसे जो गुरु मंत्र दिया थिएटर की चीज में, ये हमेशा एक कृति को ध्यान रखना चाहिए कि आप लिखते हैं कि बहुत उम्दा अभिनय किया, बट यू हैव टू एक्सप्लेन व्हाट इज दिस उम्दा अभिनय। आप कहते हैं कि दर्शक मंत्र मुग्ध हुए, आहा एक्सपीरियंस, बट यू हैव टू एक्सप्लेन कि वो मंत्र मुग्ध होना क्या है, आखिर उसमें कौन सी चीज है उस नाटक में जो उस नाटक को एक्सलेंट बनाती है। अंकुर जी ने ये मुझे सिखाया, इसलिए हम लोगों की रिव्यू एक सॉलिड क्रिस्टल क्लियर एक शीशे की तरह पारदर्शी होती थी, और इसीलिए अनुराधा कपूर से लेकर अंकुर जी तक, बजाज साहब से लेकर तमाम देश के विजय तेंदुलकर, रतन थियम, पणिक्कर और सब हबीब तनवीर तक उसकी कद्र करते थे, क्योंकि उसमें मैंने बहुत तैयारी की और मैं बिना पढ़े जाता ही नहीं था। जैसे इजिप्ट में अभी एक छोटी सी घटना ऑफ द अभी इसमें कट टू बता दूं, जैसे इजिप्ट में गया तो इजिप्ट पर मैंने 3 दिन इतनी पढ़ाई की कि जो कायरो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के डायरेक्टर हैं मोहम्मद ने सबके सामने कमेंट किया कि सर अजीत सर इजिप्ट के सिनेमा के बारे में हमसे ज्यादा तो आप ही जानते हैं। तो यदि एक थिएटर क्रिटिक पढ़ेगा नहीं, वो केवल भावत छवास के लेकर अपनी मैंने इमोशनल आउटबर्स्ट लिखेगा अपनी राइटिंग में, तो वो चीज नहीं आएगी जो कि आपके थिएटर क्रिटिसिज में होनी चाहिए। लेकिन अब मैं यहां से शिफ्ट करना चाहता हूं कि कैसे मैं फिल्म की समीक्षा में गया, उसका मेरा एक सवाल ही यही था। हाँ मैं इसको, ये भी बहुत किस्सा है, इसमें भी बजाज साहब और अंकुर जी का बहुत बड़ा योगदान है कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का मैं मीडिया कंसल्टेंट था उन दिनों, देवेंद्र राज अंकुर जी डायरेक्टर थे, और ये 2003 की बात है फरवरी की, जिस समय एनएसडी ने तय किया कि रंगमंडल का एक बहुत बड़ा फेस्टिवल बॉम्बे के नेहरू सेंटर में होगा, और ये संभवतः जनवरी फरवरी का महीना रहा होगा, जिसमें 20 फरवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस का कोऑर्डिनेटर था, जयंत देशमुख थे, वामन केंद्र थे और नेहरू सेंटर में बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसके बाद 2-3 दिन का गैप था और उसके बाद फेस्टिवल शुरू होना था, तो अंकुर जी ने मुझसे कहा कि राज साहब बम्बई में अब बोर हो रहे हैं, हम लोग पुणे घूम कर आते हैं। भाई अंकुर जी डायरेक्टर थे, मैंने कहा कि अंकुर जी सारी दुनिया बोरियत मिटाने बॉम्बे आती है और आप बॉम्बे में बोर हो रहे हैं, तो इस पर मैं क्या टिप्पणी करूं। तो अंकुर जी बड़े मुस्कुराए, फिर हमें ले गए पुणे। वहां उनका एक शिष्य था अंकुर जी का, जो एनएसडी के बाद अमेरिका में पढ़ाई करके लौटा था, विद्यानिधि प्रसाद बनारसे। ये विद्यानिधि ने अभी रोल किया है एक फिल्म में, मैंने कायरो में फिल्म देखी चैतन्य तम्हाड़े की, द डिसाइपल, तो डिसाइपल में विद्यानिधि ने एक रोल किया है, तो उसमें फिर विद्यानिधि हमारा होस्ट था और वहां हम जिस होटल में रुके थे उसकी खिड़की से मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा कैंपस है। तो मैंने अंकुर जी से पूछा कि अंकुर जी ये क्या है,
तो अंकुर जी ने कहा, अरे तुम्हें नहीं पता ये FTII पुणे है। आपको सच बताऊं कि आज मैं सिनेमा में सब कुछ बहुत ज्यादा जानता हूं, मैं 50 देशों में जा चुका हूं। 2021 फरवरी 2003 तक मुझे नहीं पता था कि FTII क्या होती है। तो उन्होंने मुझे FTII के बारे में बताया, तब तक उसने कहा कि आप यहाँ एक सर्टिफिकेट कोर्स है वो आप कर लीजिए। अंकुर जी ने कहा कि चलिए मैं आपको स्पॉन्सर कर देता हूँ और आप ये कोर्स कर लीजिए। विद्यानिधि लास्ट डेट थी, विद्यानिधि मुझे स्कूटर पर बिठाया, उसने गया स्टूडियो से फोटो वोटो खिंचाई, फॉर्म भरवाया और हमने जमा कर दिया। तब तक 2 बज गए, 200 रुपये का बैंक ड्राफ्ट कैसे हम जमा करें। तो मिसेज जोशी थी काउंटर पर, तो उन्होंने कहा कि मिस्टर आई डोंट वरी, गिव मी 200 रुपीज एंड आई विल सबमिट इट ऑन मंडे एंड आई विल सेंड यू द रिसिप्ट। तो अब देखिए ये इतना मेरे पास इतना एक आत्मीय वक्तव्य था मिसेज जोशी का। हम उत्तर भारत के ऑफिसेज में हम सोच ही नहीं सकते कि कोई इतना कोऑपरेटिव होगा। उत्तर नॉर्थ इंडिया में तो लोग मारकर भगा दें, चलो हटाओ, डेट खत्म हो गई। फिर मेरा FTII में एडमिशन हो गया उस कोर्स में। और उसके बाद FTII में जाने के बाद, जहां 8 बजे सुबह से लेकर और रात के 12 बजे तक जो सिनेमा का जलसा था, सिनेमा हम खाते थे, सिनेमा पीते थे, सिनेमा ओढ़ते थे, सिनेमा बिछाते थे, सिनेमा में ही डूबे रहते थे पूरे 1 महीने तक। मैंने दुनिया की 150 फिल्में देखी और तब मुझे लगा कि असली कला और असली जीवन तो सिनेमा है और भी वर्ल्ड सिनेमा है। उसके बाद फिर अच्छा उसमें भी ये हुआ रिजू, एक बहुत आधारण हो कि अब विद्यानिधि ने अंकुर जी के इंटरव्यू के लिए 7-8 रिपोर्टर को बुला रखा था। 6वां रिपोर्टर जब इंटरव्यू कर रहा था तो अंकुर जी थक कर चूर हो गए और जाकर बेड पर लेट गए। हम लोग एक ही कमरे में थे और मैं टेबल पर बैठकर कुछ पढ़ रहा था। तो जैसे ही इंडियन एक्सप्रेस का रिपोर्टर आया, अंकुर जी ने कहा, सिर से चादर उठाई और नाटकीय तरीके से कहा, हाँ वो अंकुर जी वहां बैठे हैं, मेरी ओर इशारा करके, अंकुर जी वहां बैठे हैं, उनसे आप बातचीत कर लीजिए। वो रिपोर्टर ने समझा कि मैं ही अजीत देवेंद्रराज अंकुर है, वो मेरे पास बैठ गया और उसने सवाल पूछना शुरू किया। तब तो सर टेल मी हाउ डू यू स्टार्टेड दिस कहानी का रंगमंच एंड सो एंड सो, और मैं भी अंकुर जी बनकर उसका जवाब देता गया क्योंकि मुझे अंकुर जी का ए टू जेड पता था। सारा इंटरव्यू देवेंद्रराज अंकुर बनकर मैंने दिया, चूंकि उसका प्रेस फोटोग्राफर पहले से अंकुर जी की तस्वीर लेकर जा चुका था पुणे में। इंडियन एक्सप्रेस में वो आधे पेज का इंटरव्यू छपा, इंटरव्यू मैंने दिया था, अंकुर जी सो गए थे और तस्वीर अंकुर जी के साथ छपी थी। ये घटना मैं कभी नहीं भूल सकता। तो ये पुणे में हुआ, उसके बाद फिर FTII में एडमिशन हो गया। अब एक फिल्म समीक्षक से आप अभिनेता भी बन गए। देखिए तो वहीं से फिल्म समीक्षा की शुरुआत हुई, जब मैंने अपने अखबार से कहा कि अब मैं सिनेमा ही करूंगा, मैं अब थिएटर कम करूंगा। हालांकि थिएटर समीक्षा मैं करता रहा लगभग अभी पिछले 5 साल तक मैंने किया, लेकिन सिनेमा की जो दुनिया मैंने देखी, और आप जानते हैं बिहार में हमारे गाँव में जब आप सिनेमा देखते थे तो आपकी पिटाई होती थी। आप एग्जैक्टली मैं एक बता रहा हूं कि 2013 में जब पहली बार मैं कैन फिल्म फेस्टिवल गया, और कैन फिल्म फेस्टिवल आप सब जानते हैं कि वर्ल्ड का इतना रिनाउंड सब कुछ है, उसके रेड कारपेट पर चलना, जब रेड कारपेट पर मैं गुजर रहा था तो मेरी आंखों में आंसू झरझर गिर रहे थे और मुझे अपने बचपन की सारी पिटाई याद आ रही थी जो मेरे पिताजी मुझे पीटते थे। जब भी कोई एक नई फिल्म देखकर मैं आता था तो मैं डायरी में लिखता था कि आज मैंने 1000वीं फिल्म देखी। 3 सिनेमा हॉल थे इसमें। इसमें एक बहुत बढ़िया एक लाइन आ रही है कि जिसको हम बोलते हैं कि बचपन में जो स्कूल में होता था केनिंग होती थी। हाँ। तो आपको तो, कांस में केनिंग याद आई? एकदम याद आई। आप सोचिए उस रेड कार्पेट पर जिस पर कि स्टीवन स्पीलबर्ग, क्वेंटिन तारंटिनो, माइकल हेनेके, रोमन पोलांस्की, पेड्रो अल्मोदोवार, जान लुक गोदार, कौन कौन से बड़े फिल्म मेकर और एक्टर्स नहीं चले हों उस रेड कारपेट पर चलते हुए। मैंने कहा कि जिस सिनेमा की दीवानगी के कारण बचपन में हमारे घरों में पिटाई होती थी, उसी दीवानगी ने मुझे कान फिल्म फेस्टिवल पहुंचा दिया और वो बहुत बड़ा अवसर था। और देखिए उसमें क्या होता है ना कि मैं उसमें ये हालांकि एक पॉपुलर जुमला है कि यदि आप सच्चे दिल से किसी को चाहें तो सारी कायनात उसको मिलाने की कोशिश करती है, शाहरुख खान का डायलॉग है। तो मैं हमेशा अच्छा कान फिल्म फेस्टिवल में कैसे, मैं तो नाम ही नहीं जानता था। ने हम सबको मिलाया है। हाँ आप देखिए कि मैं तो जानता ही नहीं था कि कान फिल्म फेस्टिवल क्या होता है। आप भी
कांस में रेड कार्पेट पे ऑलरेडी चल चुके हैं, सो अब आप भी एक इट्स लाइक अ हीरो लेजेंडरी. नहीं उसमें तो कान में भी मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया ना, देखिए कान में क्या हुआ. हाँ. और वो भी हिंदी में. मुझे लगा फ्रांस एक ऐसा देश है जहां अंग्रेजी का डोमिनेंस नहीं है, तो फ्रांस हर देश की नेशनल लैंग्वेज की रेस्पेक्ट करता है, वो एक बहुत अच्छा डेमोक्रेटिक कंट्री है. और मैं पेरिस इसलिए हर साल एक महीना पेरिस को एंजॉय करता हूँ कि पेरिस ने 400 सालों से दुनिया भर के आर्ट कल्चर सिनेमा सबको रेस्पेक्ट दी है और उनको प्रमोट किया है. हमारे तीन बड़े पेंटर यदि पेरिस नहीं गए होते तो मर खप गए होते, कोई पूछता तक नहीं. मकबूल फिदा हुसैन, फ्रांसिस न्यूटन सूजा और ये सैयद हैदर रजा, ये तीन लोगों को करोड़पति बनाया पेरिस ने. पेरिस ने उनको रेस्पेक्ट दी. तो पेरिस में बहुत वो था, इसलिए मैं फ्रांस की इज्जत करता हूं. तो मैंने कहा नहीं मैं हिंदी में करूंगा. 2018 में ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है, इसको भी आप गूगल में चेक कर लें कि वन जर्नलिस्ट वन इवेंट 10 डेज एंड 75 आर्टिकल. किसी ने अभी तक, तो कान का जो डायरेक्टर था वो चकित रह गया कि 75 आर्टिकल्स फॉर वन इवेंट और इंडिया के 15 अखबारों ने छापा. इसकी इसका सीक्रेट क्या है? जैसे हम जानते हैं कि शकुंतला देवी हैं कि वो ह्यूमन कंप्यूटर थी, मतलब आप कुछ उनको डिजिट नंबर्स दीजिए और फट से कैलकुलेट करके आपको उसका रिजल्ट बता देती थी. तो ये इट्स लाइक कि आपने फिल्म देखी और फट से आपने उसकी समीक्षा लिख दी, एक लेख लिख दिया उसके ऊपर. 75 लेख लिखना 10 दिनों के अंदर वाकई बहुत इम्पॉसिबल की बात है. आप सर हमारे पास तो इसके पीछे राज क्या है? तो उसके बाद कैन ने तो पहले ही मुझे वर्ल्ड के टॉप जर्नलिस्ट का प्रेस बैच दे दिया था. अच्छा आप कान का एक देख लीजिए, मैं ये बताना चाहता हूँ कि कान फिल्म फेस्टिवल में जो मीडिया का फुटफॉल है वो फुटफॉल वर्ल्ड में नंबर 2 है. यानी इसको ऐसे समझिए कि दुनिया में दुनिया के सबसे ज्यादा जर्नलिस्ट किसी एक इवेंट में जाते हैं तो वो है फीफा वर्ल्ड कप. उसमें सबसे ज्यादा 6,000 मोर देन 6,000 जाते हैं. जी. उसके बाद सेकेंड नंबर पर कैन फिल्म फेस्टिवल है जहां मोर देन 5,000 जर्नलिस्ट जाते हैं वर्ल्ड के. तो 5,000 को एकोमोडेट कैसे करें वो और कैसे सिस्टम बनाए? उस 5,000 में मैं एक था, पहली बार गया था. तो आप सोचिए 2013 में. उसके बाद थर्ड नंबर पर ओलंपिक आता है. ओलंपिक में मीडिया फुटफॉल वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर है, यानी कान फिल्म फेस्टिवल इतना इंपॉर्टेंट है. तो उसमें हमें तो ये लग रहा था शायद ओलंपिक में सबसे ज्यादा होता होगा. नहीं नहीं, ओलंपिक थर्ड नंबर पर है. आप देखिए, मैंने चेक किया था गूगल पर. उसके बाद आप देखिए कि उसमें क्या होता है कि मीडिया की 7 कैटेगरीज है वहां, माने 1, 2, 3, 4, 5, 7. तो 1 कैटेगरी में सबसे ज्यादा जर्नलिस्ट होते हैं, 3,000-4,000 होते होंगे. उसके बाद सेकेंड कैटेगरी और हर तरह के मीडिया का एक प्रेस बैज होता है. मैं देखता हूँ यहाँ मेरे पास, अभी एक मिनट है. वो प्रेस बैज आपको पास तो टॉप प्रायोरिटी बैज है सर. वही बैज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ. हाँ मिल गया, हम देखना चाहेंगे हमारी. इसका भी कैन का भी देखिए क्या हुआ, ये सुनना बहुत जरूरी है नए जर्नलिस्ट के लिए, कैसे हम उसमें जगह बनाए. अच्छा मैं ये सपना देखता हूँ कि हमारे हिंदुस्तान के सैकड़ों नौजवान वहां टॉप प्रायोरिटी बैज हासिल करें, क्योंकि हम 130 करोड़ के लोग हैं. हम देश हम हर साल 2000 फिल्में बनाते हैं और हमारे जर्नलिस्ट बहुत कम वहां पहुंच पाते हैं. तो उसमें क्या हुआ कि 2006 में कि हम क्यों पहुंच पाते हैं, आपको क्या लगता है? एक तो संसाधन बहुत कम है, हमारा देश गरीब है बहुत और वहां खर्चे बहुत होते हैं, और इंटेलेक्ट के लिए स्पॉन्सरशिप हमारे देश में कम है. हमारे देश में नाच गाने की स्पॉन्सरशिप है, नाच गाने के लिए स्पॉन्सरशिप है. हमारे देश में धार्मिक अनुष्ठान के लिए स्पॉन्सरशिप है, आप पूजा कहलाना चाहें, कथा कीर्तन का है उसके लिए स्पॉन्सरशिप है. हमारे देश में पॉलिटिक्स के लिए स्पॉन्सरशिप है, लेकिन हमारे लिए इंटेलेक्चुअल वर्क की स्पॉन्सरशिप नहीं है. और आपको ये भी बता दूं, सत्यजीत रे की पाथेर पांचाली को यदि मोमा न्यूयॉर्क ने नहीं प्रमोट किया होता, वो $10,000 नहीं दिया होता, तो आज सत्यजीत राय खत्म हो चुके होते. आप देखिए कि दुनिया में सिनेमा को एज एन आर्ट फॉर्म यदि कोई इंस्टीट्यूशन रिकॉग्नाइज करता है तो म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट मोमा है न्यूयॉर्क का. अब्बास कैरिस्तमी ईरानियन तभी वर्ल्ड फेमस हुआ जब मोमा ने उसका रेट्रोस्पेक्शन किया. सत्यजीत रे की पाथेर पांचाली के प्रीमियर राइट उसने लिए और कहा कि हम आपको $10,000 देते हैं, जब उनकी फिल्म रुक गई थी. थैंक्स गॉड कि मोमा ने उसको लिया और वो कान में गई और कान में पाम डियोर उसको मिला पाथेर पांचाली को. तो इसलिए देखिए ये जो बैज है ये टॉप प्रायोरिटी बैज है जिसको आपको जिसको ये करते हैं.
विल गिव दिस एज अ स्पॉटलाइट. थोड़ा सा आपके जो है ये इसमें जो पिंक विथ येलो डॉट, पिंक विथ येलो डॉट, ये 6 नंबर की प्रेस बैज है. 6 नंबर, इसके ऊपर केवल एक बैज होता है व्हाइट नंबर, जो कि 30-40 से ज्यादा लोगों को नहीं मिलता. ये और इसके नीचे का जो बैज है वो ये है पिंक, थोड़ा सा दिस तरफ. हाँ ये करेक्ट. हाँ, करेक्ट. ये दिस ओके. दिस ओके. ये लवली. ये 5वें नंबर का है. तो पहली ही बार में टाइम्स ऑफ इंडिया की कोशिश से मुझे 5वें नंबर का बैज मिल गया. तो 3 साल 5वें नंबर का ये बैज रहा मेरे पास. इस बैज का मतलब क्या है ये आप समझिए कि वहां का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का हॉल होता है, जिसमें आप स्टीवन स्पीलबर्ग से लेकर क्वेंटिन टारंटिनो की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें मैक्सिमम 500 की कैपेसिटी होती है और 5000 जर्नलिस्ट हैं. तो वहां उसमें जाने के लिए 1 किलोमीटर लंबी लाइन लगती है, और जिसके पास ये प्रायोरिटी बैज होता है उसको लाइन नहीं लगाना होता है. तो इस बैज के बल पर कान में मेरी हमें तो अमिताभ बच्चन का डायलॉग याद आ गया. बट आप ये कह सकते हैं कि जहां अजीत राय जी खड़े होते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है. तो इसीलिए तो देखिए, जब उडी एलन से आप देखिए कि जब उडी एलन से मैं मिला, उडी एलन से मैं मिल ही नहीं सकता था, और स्पीलबर्ग से मैंने सवाल किए, स्पीलबर्ग से मैं सवाल कहां कर सकता था यदि मेरे पास ये प्रायोरिटी बैच नहीं होता. मैं घुस ही नहीं सकता था उस 500 की कैपेसिटी वाले में. और ये सिर्फ इसलिए कान ने दिया कि जो मैंने लिखा वो उनके पास वापस जाता है, वो उसका डिजिटल आर्काइव करते हैं और उसकी एनालिसिस करते हैं, और एनालिसिस करके जज करते हैं कि नेक्स्ट ईयर आपको कितना प्रमोट करना है. तो ये उसका मतलब होता है. तो अच्छा, वो इसलिए हुआ कि आप देखिए रिजू की गौतम घोष की एक फिल्म आई थी बिस्मिल्ला खान पर 2006 में इफी गोवा में. उस फिल्म का नाम था संगे मील से मुलाकात, और वो उन्होंने बनाई थी. और उस फिल्म में एक अद्भुत चीज थी कि बनारस में सुबह, मैंने रात सुबह में कैसे बदलती है, इसको बिस्मिल्ला खान ने अपनी म्यूजिकल सिंफनी से बताया था. शहनाई की धुन से आपने जाना कि रात सुबह में कैसे बदलती है. और मैंने इसको इतने अच्छे से लिखा था, और उसी समय उनकी एक फिल्म थी यात्रा, नाना पाटेकर और रेखा वाली. तो मैंने उसका टाइटल दिया, और जनसत्ता ने आधे पेज में छापा था, किसी कविता की तरह फिल्म को पढ़ना. तो गौतम घोष ने कहा कि यार ये हेडिंग कैसे तुम्हें सूझी, तुम किसी फिल्म को कविता की तरह पढ़ने की बात कर रहे हो. तो मैंने पढ़कर सुनाया. संजय साहा एक अरबपति हमारे दोस्त मित्र हैं, जो बहुत अमीर हैं, गया में हैं, जहां बजाज साहब जा चुके हैं, सारे रंगकर्मी जा चुके हैं. उन्होंने एक पेरिस जैसा कल्चर सेंटर बनाया है. तो संजय साहा के यहाँ ये बात हो रही थी, तो उन्होंने कहा तुम्हें तो कैन फिल्म फेस्टिवल जाना चाहिए. तो मैंने कहा कि गौतम दा आई कांट अफोर्ड बिकॉज आई हैव नो मनी. तो उन्होंने कहा, संजय साहा ने तुरंत भामा शाह की तरह उदारता दिखाई, कहा कि अजीत भाई आप कैसे कह रहे हैं, मैं स्पॉन्सर करता हूं आपका कान फिल्म फेस्टिवल, आप जब भी जाना चाहें आप मुझे बोले, आपका आने जाने का टिकट और ये सब मेरी ओर से. अब ये हो गई बात 2006 में. तो 2007 आया, तो ये वरदान जैसे ऋषि वरदान देते थे ना, तो वरदान जैसे सुरक्षित रखते थे पुराने जमाने के लोग कि जब जरूरत होगा मैं वरदान मांग लूंगा. तो मैंने अब मुझे अमेरिका जाने का लालच था, अमेरिका मैंने देखा नहीं था. वर्ल्ड हिंदी कांग्रेस में मेरा सिलेक्शन होगा, यूनाइटेड नेशन में मुझे भाषण देना था. तो यूनाइटेड नेशन हम अपनी कोर्स की किताबों में, तो यूनाइटेड नेशन के बारे में हम अपनी किताबों में पढ़ते थे. तो उसमें हमने अरे बाप रे, यूनाइटेड नेशन में भाषण देना है और जेब में एक पैसा कौड़ी नहीं है, कैसे जाएंगे. तो अब मुझे याद आया कि संजय सहाय ने मुझे एक वरदान दिया था कान फिल्म फेस्टिवल जाने का. तो मैंने संजय सहाय से कहा कि संजय भाई कान फिल्म फेस्टिवल बाद में देखी जाएगी, आप उस मेरे वरदान को अमेरिका में ट्रांसफर कर दो. तो संजय सहाय ने कहा हाँ, मेरी बेटी की शादी हो रही है, अब अमरीका में चलिए अमरीका. आपको मैं बताऊं, मैंने पहली बार 2 महीना संजय सहाय ने अमेरिका में होस्ट किया मुझे, और मैं अमेरिका के, मुझे बहुत मन था कि वहां की ग्रेहाउंड बस होती है चीते की फोटो वाली, एक सिरे से दूसरे सिरे तक बस में सफर करूं और मैं उस देश को देखूं और रोज डायरी लिखूं. तो मैंने अमेरिका में 2007 में वैसा किया. और उसमें एक मैंने बुद्धिमानी की कि आप जैसे एयरलाइन की टिकटिंग का तो अभ्यास हो गया ना,
आप यदि ब्रिटिश एयरवेज की टिकट यहाँ से अमेरिका का लोगे तो लंदन आपको मुफ्त में पड़ता है, उसी तरह लुफ्तांजा का टिकट लोगे तो फ्रैंकफर्ट मुफ्त में आएगा, और एयर फ्रांस का टिकट लोगे तो पेरिस मुफ्त में आता है। तो लंदन में मैंने जुगाड़ भिड़ाया कि मुझे लंदन में ब्रिटिश पार्लियामेंट में जाना है और वहां मुझे हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भाषण देना था एक अवार्ड सेरेमनी में। तो उसमें भी तो मैंने संजय सहाय के वरदान से अमेरिका भी पूरा देखा और इंग्लैंड में मैंने एक महीना बिताया, तो वो हो गया। अब कान फिल्म फेस्टिवल कैसे जाए, नशा तो था कि जाए, तब हमारे एक और धन कुबेर मिल गए, तो उनको कान फिल्म फेस्टिवल जाना था और उनको कोई गाइड चाहिए था जो उनको जिसको थोड़ा अंग्रेजी अच्छी आती हो और थोड़ा वो जी वो कौन थे सर जी आपने हाँ वो एक हमारे बड़े सज्जन मित्र हैं जो ईश्वर पर अखंड भरोसा करते हैं और उनका वो बहुत आस्तिक हैं, उनका नाम है मिस्टर अनुज गर्ग, और अनुज गर्ग का दिल्ली के न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी में बहुत बड़ा मीडिया कॉलेज चलता है, यान स्कूल ऑफ मास कम्युनिकेशन। तो वहां अनुज गर्ग के दोस्ती ये हुई कि उनकी यूनिवर्सिटी ने मुझे एक्सटर्नल एग्जामिनर बनाकर अनुज गर्ग के यहाँ भेजा था एक बच्चों का एग्जाम लेने के लिए मीडिया, तो उससे दोस्ती हो गई। फिर उन्होंने कहा चलिए अजीत भाई मैं सारा इंजाम करता हूँ। गर्ग ने मेरा टिकट कराया कान का, एक एक वहां की हवेली किराए पर ली रहने के लिए, और वो वहां से फिर मुझे वेनिस घुमाया और वेनिस से वाया इस्तांबुल हम लोग दिल्ली आए। तो पहली बार 2013 में कान फिल्म फेस्टिवल का सपना उनसे पूरा हुआ। लेकिन कान फिल्म फेस्टिवल में मुझे सबसे बड़ी सीख मिली जो हिंदुस्तान में नहीं मिलती, कि हिंदुस्तान में लोग कहते हैं ना कि सीरियसनेस का दौर खत्म हो गया, जो भी है बॉलीवुड इंटरटेनमेंट और मसाला है। मीडिया में भी जो हमारी फिल्म की पत्रकारिता है वो हमेशा यही टिटबिट्स और यही सब हलो हाय पर टिकी हुई है, सीरियस आर्टिकल्स खत्म हो गए। फिर मैंने कहा यदि ऐसी बात है तो मैं यहाँ इस पे आपको एक बात कहना भी चाहूंगा कि चूंकि हम जिस तरह का ये फेस्टिवल करते हैं और खास तौर पे इस पे जिस तरह की फिल्में हम दिखाते हैं, क्योंकि हमारा जो फेस्टिवल का नाम ही है लिफ्ट इंडिया फिल्मोत्सव वर्ल्ड सिने फेस्ट, तो आप अच्छी तरह से वाकिफ हैं कि इस टर्म से जो मोमेंट हम टर्म यूज करते हैं वर्ल्ड सिने फेस्ट, तो वो बॉलीवुड या हॉलीवुड से अलग हो जाता है, बिकॉज वर्ल्ड सिनेमा एक अपने आप में टर्मिनोलॉजी है जो यूज की जाती है सिनेमा की। तो जब हम बात करते हैं पत्रकारिता के लिए और हमारे जो मीडिया पार्टनर्स या जर्नलिस्ट हैं कि वो हमारे फेस्टिवल के बारे में लिखें या बात करें, तो सबसे पहला जो रिएक्शन वो यही आता है कि इसमें बॉलीवुड कितना है और हॉलीवुड कितना है और कौन स्टार है और ये है और वो है, तो हम उनको बड़े मतलब थोड़े से झुके हुए आवाज में कहते हैं कि भाई हमारा फेस्टिवल इज बेसिकली फॉर इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स, इट इज नॉट अ स्टार ड्रिवन फेस्टिवल, बट वी आर ट्राइंग टू क्रिएट स्टार्स, जो यहाँ से जो लोग निकलेंगे कल वो स्टार्स बनेंगे और वही आप तक पहुंचेंगे, आप उनके पीछे वहां तब दौड़ेंगे उनके इंटरव्यूज लेने के लिए उनके प्यार्स के पीछे पीछे, लेकिन वो हमारे यहाँ पहले आते हैं, तो यहाँ आपका उनसे जो टकराव है मिलना जुलना है बातचीत है वो बहुत ही एक इंसानी और नॉर्मल तरीके से की जा सकती है हो सकती है, और उनकी हौसला अफजाई के लिए आपका यहाँ होना ज्यादा जरूरी है, वो एक बार जब बन जाएंगे उसके बाद आप उनके बारे में लिखेंगे तो क्या लिखा। तो ऐसा है कि प्रोफेसर रामगोपाल बजाज एक श्रीकांत वर्मा की कविता कहते हैं अक्सर, वो कविता है कि मगध में विचारों की कमी है, उसी तरह पूरी मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में विचारों की बहुत कमी है। आप देखिए कि वर्ल्ड मैं आपसे एक और एक सवाल पूछना चाहूंगी कि आज जो पत्रकारिता चल रही है आज के दौर में 2020 में कैसा लगता है आपको, वो पत्रकारिता सही है? देखिए इसमें क्या है कि इस पर आने से पहले मैं सिर्फ पत्रकारिता की जो हाइट है जो उसका उत्कर्ष है उसके बारे में वाया कान फिल्म फेस्टिवल आपको बताना चाहता हूँ कि वहां पर आप देखिए कि जो दुनिया में सिनेमा की तीन सबसे बड़ी मैगजीन है जो वर्ल्ड में सिनेमा की जर्नलिज्म को डिसाइड करती है, उसमें पहली मैगजीन है हॉलीवुड रिपोर्टर जो कि अमेरिकन मैगजीन है, दूसरी मैगजीन है वैरायटी जो कि लॉस एंजल्स से निकलती है और वैरायटी में सारी चीज, तीसरी मैगजीन है स्क्रीन इंटरनेशनल जो लंदन से निकलती है।
और कैन फिल्म फेस्टिवल में तीन तीन फाइव स्टार होटल का पूरा फ्लोर इन ये मैगजीन किराए पर लेती हैं। आप सोच नहीं सकती हमारे यहाँ कभी ऐसा कोई अखबार या मीडिया किसी फेस्टिवल के लिए करे। इफी गोवा का पूरा हश्र मैं देख चुका हूँ पूरे इतने सालों से। तो वहां और इंटरनेशनल हेराल्ड ट्रिब्यून जो है अखबार वो सबसे प्रोमिनेंटली पढ़ा जाता है यूरोप में। और गार्जियन के जो उसके फिल्म क्रिटिक हैं जो हमारे मित्र हैं और हम उनसे काफी सीखते हैं, मतलब लंदन के पीटर ब्रैडशॉ और डेरिक मालकन, ये लंदन के दो सबसे बड़े फिल्म क्रिटिक हैं जिनके मैं पैर छूता हूं और जिनसे मैं सीखता हूं। आप कहीं भी गूगल पर जाइए, गार्जियन टाइप कीजिए, पीटर ब्रैडशॉ वो ट्रेंड सेटर जर्नलिस्ट है। और श्याम बेनेगल ने एक बार हम लोगों को इंटरव्यू में कहा था कि न्यूयॉर्क टाइम्स के और रिपोर्टर इतने कुशल हैं, इतने स्किलफुल हैं कि वो किसी भी बॉलीवुड फिल्म को भी बता देते हैं कि अमेरिका में चलेगी कि नहीं चलेगी, और वही होता है। तो दुनिया भर के 5000 सीरियस जर्नलिस्ट कैन फिल्म फेस्टिवल जाते हैं और वो लिखते हैं इस तरह से, और जिस तरह से दुनिया में उसका तहलका मचता है। हमारे हिंदुस्तान में क्या होता है कि हिंदुस्तान की पत्रकारिता अर्ध सत्य पर आधारित, हाफ ट्रूथ। जैसे आपको दो चीजों का मैंने पर्दाफाश किया। पहली बार मुंबई में 2013 में बहुत हंगामा हो गया था, टाइम्स ऑफ इंडिया में और नवभारत टाइम्स में कैन फिल्म फेस्टिवल पर मेरा पहला आर्टिकल एडिट पेज पर हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में छपा, जिसमें मैंने बताया था कि अनुराग कश्यप को कैन फिल्म फेस्टिवल ने नहीं बुलाया, ये मैंने बताया था, जबकि पूरा शोर था कि अनुराग कश्यप की गैंग्स ऑफ वासेपुर कैन फिल्म फेस्टिवल में गई है। मैंने उसमें अपने सोर्सेज से बताया कि अनुराग कश्यप की गैंग्स ऑफ वासेपुर वाज स्क्रीन्ड इन डायरेक्टर्स फोर्टनाइट सेक्शन दैट इज अलाइड एक्टिविटी इन कान फिल्म फेस्टिवल रन बाय फ्रेंच फिल्म मेकर्स एसोसिएशन। तो अनुराग मुझे मिले थे और उनको मेरे खिलाफ लोगों ने भड़काया कि जी आपके खिलाफ लिख रहे हैं। उसी तरह मैंने बताया कि ऐश्वर्या राय को सिर्फ एक या एक बार कान फिल्म फेस्टिवल ने जूरी में बुलाया था, वो भी ऐश्वर्या राय को, जो पेरिस की लॉरियल कंपनी है कॉस्मेटिक्स बनाने वाली कंपनी, उसने वो चूंकि स्कैन का 40% से 60% बजट स्पॉन्सर करती है और वो बजट बहुत ह्यूज होता है, 14 मिलियन यूरो का बजट होता है कैन फिल्म फेस्टिवल का। तो उसमें फिर मैंने उन लोगों को लिखा कि ऐश्वर्या राय के लिए जो लॉरियल कंपनी रेड कार्पेट कार्टन होटल में लगाती है वो एक नकली रेड कार्पेट है, उसको हायर किए गए फोटोग्राफर चारों ओर से कैमरे की भीड़ से खींचते हैं और उनके कट करके फोटोग्राफ जो धोखे और चालसाजी के साथ इंडियन मीडिया को सप्लाई होते हैं। उसी तरह अमीषा पटेल, जब भी कैन फिल्म फेस्टिवल होता है, मैंने उस आर्टिकल में लिखा था कि जब भी कैन फिल्म फेस्टिवल होता है तो उस समय मुंबई के बहुत सारे प्रोड्यूसर डायरेक्टर और स्टार्स प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बताते हैं कि उनकी फिल्म कैन फिल्म फेस्टिवल में गई है। मैंने पहली बार फर्स्ट टाइम ये बात इंडियन मीडिया में छपी, टाइम्स ऑफ इंडिया और नवभारत टाइम्स में, कि 1995 के बाद से इंडिया की कोई फिल्म कान फिल्म फेस्टिवल के मेन कंपटीशन में गई ही नहीं है। ये भंडाफोड़ मैंने किया था एक तरह से, और ये सब झूठ था पूरा। तो ये पूरा अब क्या हो रहा है, जैसे आप देखिए जो हमारा डिजिटल मीडिया है सिनेमा पर, जैसे आपके मोबाइल पर जो गूगल आप क्लिक करते हैं तो बहुत सारे न्यूज आते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें आधा सच होता है, वो एक हेडिंग देते हैं कैची और नीचे कंटेंट शून्य होता है, जीरो होता है, तो वो धोखा दे रहे होते हैं। जैसे आप देखिए कि ये जो एक खबर आई थी एक बड़े न्यूज पोर्टल पर कि पंकज कपूर की फिल्म ने जीते 8 ऑस्कर। सच्चाई ये है कि पंकज कपूर ने रिचर्ड एटनबरो की फिल्म गांधी में गांधी की आवाज दी थी हिंदी वर्सन में, तो फिल्म पंकज कपूर की कैसे हो गई, वो तो ओरिजिनल अंग्रेजी फिल्म थी जो कि ऑस्कर के लिए गई और उसने 8 ऑस्कर जीता था। तो ये हमारा जो मीडिया है हिंदुस्तान का सिनेमा को लेकर, वो 90% पहले तो होता था कि 100% में, मैंने 90% 80% थोड़ा गलत होता था, 20% ठीक ठाक होता था। इस समय हमारी सिनेमा की पूरी पत्रकारिता 90% फेक और झूठी पत्रकारिता है, क्योंकि वो स्टार ड्रिवेन है और उसका कोई कंटेंट नहीं होता ढंग का। तो ये हमारा हिंदी का, लेकिन दुनिया में ऐसा नहीं है। आप देखिए फ्रांस का जो सबसे बड़ा अखबार है ला मोंडे, उसकी पत्रकारिता देखिए, आप गार्जियन की पत्रकारिता देखिए जो इंग्लैंड का बहुत बड़ा अखबार है, आप न्यूयॉर्क टाइम्स की पत्रकारिता देखिए,
और जिन बातों की मैंने जिक्र किया, तो यहाँ उसका पूरा जो रामगोपाल बजाज जो कोट करते हैं श्रीकांत वर्मा की कविता, मगध में विचारों की बहुत कमी है, इस तरह से पूरी मुंबईया फिल्म इंडस्ट्री में विचारों की इतनी कमी है। लेकिन मैं एक बात जरूर अनुराग कश्यप को क्रेडिट दूंगा कि उनके इस समय सत्यजीत रे के बाद यदि कोई फिल्म मेकर पूरे यूरोप में छाया हुआ है और जिसका बहुत बड़ा नाम है वो अनुराग कश्यप है। मैं बहुत सारे यूरोपियन लोग उसकी फिल्म जब आती, जैसे रमन राघव उसकी फिल्म थी नवाजुद्दीन वाली कैन में, वो भी डायरेक्टर फोर्टनाइट में थी, तो उसमें वो मेन कंपटीशन में नहीं थी, उसके लिए 1.5 किलोमीटर लंबी यूरोपियन की लाइन लगी थी और बहुत सारे लोग मुझे कह रहे थे कि अजीत जी 4-5 टिकट मुझे दिलवा दीजिए उस फिल्म के। और अनुराग कश्यप को मैंने देखा था उसका जादू वहां कैन फिल्म फेस्टिवल में। उसने कई नौजवानों की फिल्मों को कैन का जो सेकंड इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसको अनसर्टेन रिगार्ड कहते हैं, जिसमें विक्रम मोटवाने की उड़ान गई थी, जिसमें ये कौन बत्रा थे उनकी फिल्म गई थी, रितेश बत्रा की फिल्म गई थी और एक और उनकी फिल्म गई थी, यानी कि लंच बॉक्स भी नहीं गई थी उसमें, लंच बॉक्स जो थी वो स्पेशल स्क्रीनिंग में थी। तो इस तरह से ये कैन फिल्म फेस्टिवल और इस हमारी फिल्म पत्रकारिता पर जो आपने पूछा उसका मेरा जवाब ये है। लेकिन ये लैंग्वेज जर्नलिज्म में ऐसा नहीं है, बंगाल में, मलयालम में और कन्नड़ में और इन तीन कम से कम और मराठी में, इन चार भाषाओं में जो फिल्म जर्नलिज्म है वो बहुत आला दर्जे की है और सॉरी टू से वो अंग्रेजी और हिंदी की फिल्म जर्नलिज्म से कई गुना आगे है। इसका क्या कारण है? ऐसा इसका कारण है साहित्य से जुड़ाव, जैसे इसका कारण है साहित्य और संस्कृति से जुड़ाव। आपका जो पूरा मराठी है, मुंबई में आप रहते हैं, मुंबई में मराठी एक कल्चर है पूरा का पूरा, और मुंबई में जो मराठी के लेखकों का और नाटककारों का और इंटेलेक्चुअल्स का जो रुतबा है वो उनकी सोसाइटी में, वो आप हिंदी तो एक ऊपरी उथली हुई भाषा है मुंबई के लिए, उसी तरह मलयालम में यदि अडूर गोपाल या महाश्वेता देवी की डेथ हो गई, महाश्वेता देवी अभी जैसे सौमित्र चटर्जी की डेथ हुई है जिनको सत्यजीत रे के एक्टर थे कोलकाता में, और सौमित्र चटर्जी को दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला, आप देखिए हजारों लोग उनकी शव यात्रा में शामिल हुए थे उनके रेस्पेक्ट करते हुए, स्टार वैल्यू के कारण नहीं। वो सौमित्र चटर्जी अपने घर से झोला उठाकर इतना बड़ा एक्टर बंगाल का सब्जी खरीदता है, चाय पीता है, वो सब लेकर आता है, झालमुड़ी लेकर आता है बंगाल में, उसका कोई अहंकार नहीं है। हमारे यहाँ जो 2 कौड़ी का मुंबईया फिल्मों में काम करने वाला एक्टर एक्ट्रेस है जिसको कुछ नहीं आता, वो भी इतना एरोगेंट और इतना अजीब हो जाता है कि वो सातवें आसमान पर है। और सुभाष घई जिसको कहते हैं कि कुछ दिनों के बाद वो बैलून खत्म हो जाता है, उसके बाद उसको कोई नहीं पूछता। तो ऐसा एरोगेंस जो एक मुंबई फिल्म इंडस्ट्री ने बना, आप देखिए क्वेंटिन तारांतिनो से आप मिलिए, मैं तो 2 सुपरस्टार आपको हॉलीवुड के 2 सुपरस्टारों का उदाहरण जिनसे मेरी मुलाकात हुई कैन फिल्म फेस्टिवल में, एक का नाम है लियोनार्डो डिकैप्रियो, बहुत बड़ा सुपरस्टार है हॉलीवुड का, दूसरे का नाम है ब्रैड पिट। ये दोनों वंस अपॉन ए टाइम इन हॉलीवुड जो फिल्म आई क्वेंटिन तारांतिनो की कैन में, जिसका प्रीमियर हुआ और उस संजोग से तारांतिनो और स्टीम के साथ मैंने ग्रैंड थिएटर लुमियर में वो फिल्म का प्रीमियर देखा था। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो कोई भी वहां तारांतिनो ही सुपरस्टार था सर, वहां कैप्रियो और ब्रैड पिट और ये सबको कोई नहीं पूछ रहा था, 90% सवाल उसी से पूछे जा रहे थे। आप कल्पना कर सकते हैं कि मुंबई में कोई सलमान खान, आमिर खान और शाहरुख खान की फिल्म आए और तो डायरेक्टर की क्या दुर्दशा होती है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, सारा फोकस स्टार ड्रिवन, मैंने सब शाहरुख खान। हमारी भी कोशिश हमारे लेफ्ट इंडिया फिल्मोत्सव में रहती है कि हम ज्यादातर फोकस जो है वो डायरेक्टर्स के ऊपर रखते हैं, उनसे बात करते हैं कि वो फिल्म मेकर हैं, वो क्रिएटर्स हैं, उनकी वजह से अभिनेता स्टार बनता है, पहचान में आता है, लाइमलाइट में आता है, और हम चाहते हैं कि वो जो फिल्म मेकर है आगे चलकर और फिल्में बनाए, बड़ी फिल्में बनाए। बहुत अच्छा कर रहे हैं, मैं वही कह रहा हूं कि वहां जो बीच में सेंटर की सीट पर स्पीलबर्ग बैठता है, पेड्रो अल्मोदोवार बैठता है, क्वेंटिन तारांतिनो बैठता है और ये सारे लोग उसमें बैठते हैं और बगल में एक्टर एक्टर ये सब बैठते हैं, और वो जो कैन फिल्म फेस्टिवल ने एक सिनेमा की लिगेसी और उसकी हाइट को मेंटेन किया हुआ है, क्वालिटी को, जिसमें कोई वो कंप्रोमाइज नहीं करते। दुनिया का सबसे बड़ा फिल्म मार्केट है। हमारी बातचीत मिस अनामिका झा से हो रही थी, आप उसका वीडियो जरूर देखिएगा जब हम अपलोड करते हैं उसको, तो
जो दूरदशा हमारे यहाँ फिल्मों में खासतौर पे जो राइटर्स की है, चाहे वो उनके कॉन्ट्रैक्ट्स को लेकर हो या उनके पेमेंट्स को लेकर हो या उनके रिकग्निशन को लेकर हो, जैसे कि हम अभी भी अगर बात करते हैं तो फिल्म में सबसे पहले स्पॉटलाइट जाती है एक्टर्स के ऊपर, फिर जाती है प्रोड्यूसर के ऊपर, उसके बाद शायद जाती है डायरेक्टर के ऊपर, राइटर्स को तो कोई पूछता भी नहीं है। और जैसे कि समीक्षक के लिए बहुत कम अवार्ड्स हैं या कम रिकग्निशंस हैं, ज्यादातर हम देखते हैं कि समीक्षक हम लोगों से बात कर रहे होते हैं, सवाल कर रहे होते हैं। तो आज एक ऐसा मौका है जहां हमने एक समीक्षक को दूसरी हॉट सीट पे बैठाया और हम लोग उसमें सवाल कर रहे हैं और उनका एक उसमें वर्जन। समीक्षक को कोई नहीं पूछता सर, गोवा फिल्म फेस्टिवल में आप देखिए कि कान, बर्लिन, वेनिस, दुनिया के। सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, इसलिए मेरी भी कोई पूछ नहीं है यहाँ पे लिस्ट नहीं, आपकी पूछ है। मैं सिर्फ एक बात आपको बस बता दूं संक्षेप में कि क्या होता है, कि क्यों वर्ल्ड सिनेमा इतना डोमिनेट करता है। और आप थोड़ा सा आंकड़ों में मैं ले जाता हूं आपको, फैक्ट्स एंड फिगर में, ताकि आपकी दृष्टि क्लियर हो। आपका टोटल बॉलीवुड का टर्नओवर जो है कुछ साल पहले तक, जिसमें सारे खान्स मिला लीजिए, सारे बच्चन मिला लीजिए, सारे कुमार्स मिला लीजिए, ये 5,000 करोड़ से ज्यादा नहीं है टोटल सिनेमा का। आप, मैं जो ये वुडलैंड का जो स्लीपर और जो ये पहनता हूं जो सैंडल, इसका टर्नओवर वो 16,000 करोड़ क्रॉस कर गया है। और टेलीविजन इंडस्ट्री का टर्नओवर 80,000 करोड़, 80,000 करोड़ क्रॉस कर गया है टेलीविजन इंडस्ट्री का टर्नओवर। उसमें आपका बॉलीवुड इतना छोटा सा है, पहली बात। दूसरा, कि जो वर्ल्ड रेवेन्यू है सिनेमा का दुनिया में, उसका 0.5% हमारा बॉलीवुड है, 0.5%। यानी कि 99.5% वर्ल्ड सिनेमा का रेवेन्यू, जो पैसे की बात करते हैं ना, ये 400 करोड़, 300 करोड़, ये सब छलावा है, इसमें कुछ नहीं है। तो आप देखिए ना कि डिज्नी, मैंने देखा कि डिज्नी और फॉक्स स्टार स्टूडियो की एक हॉलीवुड की फिल्म जितना कारोबार करती है साल में, यानी 5,000 करोड़ का कर लेती है। स्पीलबर्ग की फिल्म कर लेती है 5,000 करोड़, उस एक फिल्म के बराबर आपका मुंबईया सिनेमा का पूरा टर्नओवर आ जाता है। तो इसमें भ्रम में नहीं होना चाहिए लोगों को कि क्या होता है। तो आप न तो क्वालिटी में कहीं जा रहे हैं, न ही आप रेवेन्यू में कहीं कुछ कर पा रहे हैं, और न ही आपका दुनिया में आपकी कोई से है। इस से पर मैं जोर दूंगा कि एक स्टीवन स्पीलबर्ग अमेरिका में बोलेगा तो प्रेसिडेंट हाउस, व्हाइट हाउस तक उसकी आवाज पहुंचती है, और एक केन लोच ब्रिटेन में बोलेगा तो प्राइम मिनिस्टर हाउस तक उसकी आवाज पहुंचती है। हमारे मुंबई फिल्म इंडस्ट्री ने सबसे बड़ा जो पतन हुआ है वो पैसे के पानी मोह के थोड़ा कारण, उसकी सा। उसकी उसकी हैसियत नहीं बन पाई। एक उदाहरण मैं देता हूं, ईरान का फिल्म मेकर है असगर फरहादी, जिसकी दो फिल्मों ने ऑस्कर अवार्ड जीता है। 2010 में उसकी पहली फिल्म सेपरेशन ने ऑस्कर अवार्ड जीता, दूसरी फिल्म 2015-16 में आई थी उसकी, 16 या 17 में आई थी वो, 16-16 में वो अवार्ड जीता था। कौन सा? जो कि एकेडमी सेल्समैन, सेल्समैन उस फिल्म का नाम है जिसने ऑस्कर जीता। मैंने, आप सोचिए कि ऑस्कर अवार्ड तो बहुत बड़ी चीज होती है ना इन द कैटेगरी ऑफ फॉरेन लैंग्वेज मूवी। दो दो ऑस्कर जीतने वाला असगर फरहादी ने ट्रंप जैसे ताकतवर प्रेसिडेंट को चैलेंज करते हुए वहां जाने से इनकार किया और प्रोटेस्ट किया। उसने कहा कि चूंकि ट्रंप ने एक पॉलिसी बनाई है जो हमारे ईरान के नागरिकों के स्वाभिमान के खिलाफ है, तो मैं अपने नागरिकों का साथ देते हुए मैं नहीं जाऊंगा। और आप गूगल में, यूट्यूब पर जाकर देखिए उस अवार्ड सेरेमनी को। उसने ईरानियन साइंटिस्ट को उस ऑस्कर को लेने को भेजा, वो ईरानियन साइंटिस्ट नासा में काम करता है जो अमेरिकन सिटीजन है, और उसने जो स्पीच दी उसका एक लाइन है कि जब हम अंतरिक्ष से इस दुनिया को देखते हैं तो हमें राष्ट्रों की सीमाएं नहीं दिखाई देती, वो क्या कहा बात उसने। क्या और बात उसी दिन मैं तो वहां देखा हूं लंदन के ट्रफलगर स्क्वायर पर लाखों ईरानी वो पूरा सेल्समैन देख रहे थे और असगर फरहदी का वीडियो मैसेज सुन रहे थे। तो एक असगर फरहदी ने ईरान की डिप्लोमेसी को इतना टर्न कर दिया कि ईरान आज मंदी से उबर गया, रिसेशन से उबर गया, क्योंकि सारे वेस्ट, वो रहता है पेरिस में असगर फरहदी, और वो उसने ऐसा डिप्लोमेसी की कि सारा वेस्ट का झुकाव हुआ और ईरानियों, ईरान पर जो प्रतिबंध लगे इकोनॉमिक जितने, वो सब खत्म कर दिए गए। इस तरह से हुआ। हमारे हिंदुस्तान में एक फिल्म मेकर का नाम बता दीजिए जो देश की तकदीर को बदल दे, एक फिल्म मेकर का नाम बता दीजिए जिसको दुनिया में कोई से हो, जिसकी बात सुनी जाती हो। यही हमारा दुर्भाग्य है, क्योंकि हम एक
उसको कुएं के मेढक की तरह टर्टर करते हैं, दूसरा मेढक उसमें आवाज मिलाता है और हमारी आवाज कहीं नहीं पहुंचती। ये मुझे कहना, मैं जानना चाहूंगा कि आप समीक्षक होते हुए और इतनी जानकारी और आपने बहुत अच्छा प्रकाश डाला इन सब चीजों में, जिसपे कि हम बहुत एक लंबी चर्चा कर सकते हैं और करनी भी चाहिए। हमारी भी ये मुहिम रहती है कि जैसे कि इस बार 55 देशों के से हमारे पास फिल्में आई हैं और हमने तकरीबन 400 से अधिक फिल्में ऑफिशियली सिलेक्ट की हैं। अब को उनमें से कुछ 100-125 फिल्में हैं जिनको अवार्ड के लिए नॉमिनेट कर रहे हैं और उनमें से शायद 50 से 60 फिल्मों को अवार्ड मिलेगा। और इनमें जो अलग अलग देशों से फिल्में आती हैं, जैसे कि आपने कहा कि वो जो नासा के साइंटिस्ट हैं उन्होंने जो बात कही कि हम जब ऊपर से धरती को देखते हैं तो देशों की सीमाएं नजर नहीं आती हैं, तो वैसे ही हमें इन फिल्मों में देखने को मिलता है, जो चाहे अर्जेंटीना से आई हूँ या ब्राजील से आई हूँ या ईरान से आई हूँ या ऑस्ट्रेलिया से आई हूँ या यूएस से या फ्रांस से इटली से, इनमें जो सब्जेक्ट्स हैं ह्यूमैनिटी को लेके जो प्रॉब्लम्स हैं, माधवी काफी इन डायरेक्टर्स से बात कर चुकी हैं, उन्होंने काफी इस तरह की फिल्में देखी हैं। माधवी, अगर आप कुछ बोलना चाहें इस बारे में तो बिल्कुल जरूर बोलिएगा कि आपका उनसे बात करके आपको कैसा लगा और किस तरह का आपकी प्रतिक्रिया क्या है उसके बारे में, कि हमें उन फिल्मों में कुछ इश्यूज जो हैं बिल्कुल वैसे ही लगे जैसे जो हमारे देश में हो रहे हैं। देखिए उसमें क्या है ना कि मैंने जहां तक मेरा मानना है कि हमारी फिल्में इसलिए कमजोर हैं कि आप एक डेटा मैंने चेक किया था तो यूरोप अमेरिका में जो भी फिल्में बनती हैं उनमें 25% जो बजट है टोटल फिल्म का वो राइटिंग पर खर्च होता है, यानी कि स्क्रिप्ट राइटर इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ द फिल्म मेकिंग। तो स्क्रिप्ट राइटर सबसे डोमिनेट करता है वहां डायरेक्टर के बाद, स्टार और ये सब बात की चीज है। हमारे इंडिया में क्या होता है कि हमारे यहाँ स्टार डोमिनेट करता है और वो स्टार जो कि पढ़ा लिखा नहीं है, जितने भी स्टार इस समय हैं अमिताभ बच्चन को छोड़ दें तो किसी ने मास्टर डिग्री तक पढ़ाई नहीं की है, सब बीए फेल आईए पास मैट्रिक ये सब है और वो गलती से एक स्टार बन गए और उनको कुछ आता जाता नहीं है। मैं डंके की चोट पर कहता हूँ, उनको एक्सपीरियंस जरूर है लेकिन उनको ज्ञान नहीं है, वो बहुत ही एक अलग तरह की प्रजाति है हमारा जो मुंबई का स्टार सिस्टम है। इसलिए हमारे यहाँ क्वालिटी फिल्में नहीं बनती हैं क्योंकि हमारे यहाँ सबसे ज्यादा उपेक्षा इग्नोर किया जाता है इंटेलेक्ट और राइटिंग को। तो यूरोप आप देखिए स्पीलबर्ग या दुनिया के जितने बड़े बड़े फिल्मकार हैं जिनकी फिल्में 5-5 हजार करोड़ का मुनाफा कमाती हैं, उसमें सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट राइटर पर होता है और वो किताबों पर बेस्ड फिल्में। एक तो अव्वल तो 80% जो वर्ल्ड सिनेमा का जो ग्रेट है वो बुक बेस्ड है, यानी कि वो लिटरेचर बेस्ड है। आप देखिए उसमें, और ये 1960 से शुरू हुआ है कि डेविड लीन की आप दो फिल्में आप लीजिए, लॉरेंस ऑफ अरेबिया और डॉक्टर जीवागो बोरिस पास्टरनाक के नॉवेल पर थी, वो फिल्म आज की डेट में आप बनाएंगे तो उसमें 10 हजार करोड़ रुपए की लागत आएगी, जबकि वो आर्ट हाउस सिनेमा कहा जाता है। तो अब ये हमारे यहाँ की मुश्किल ये है, हमारे यहाँ क्यों नहीं ये सारा कुछ हो पाता, इसमें एक तो वो स्क्रिप्ट राइटिंग नहीं होती, दूसरी वर्ल्ड में जो आज का पूरा वर्ल्ड सिनेमा है वो मनुष्यता के पक्ष में खड़ा है और वो मनुष्य की आजादी का घोषणा पत्र है, और जहां जहां भी मनुष्यता पर खतरा है और जहां जहां भी दुनिया में आजादी पर खतरा है वहां वहां फिल्मकार उसके प्रोटेस्ट में फिल्में बना रहे हैं। आप कंबोडिया, मैंने पिछले दिनों कंबोडिया का देखा था, आप सोचिए कि 25 लाख लोगों को वहां की सरकारों ने उस तरह से मार दिया, जेनेसाइट हुआ कंबोडिया में, उस पर वो फिल्में जो गई कान फिल्म फेस्टिवल में वो गई। आप रोमानिया कर लीजिए, चाउसेस्को का दौर, जिस पर ये जो रोमानिया का आप देखेंगे रिजू कि कोई एक फिल्म राष्ट्र की पहचान कैसे बन जाती है। आप क्रिस्टियान मुंजीव की फिल्म देखिए, Four Months, 3 Weeks and 2 Days, जिसको 2007 में कान में जिसको पाम द ओर में उसको लिया गया था। रोमानिया में आप देखिए कि चाउसेस्को का जो कम्युनिस्ट दौर था उस पर वो उसने फिल्म बनाई है, ये जो केवल ये एबॉर्शन के इशू पर है, और वहां पॉलिटिकल जब रिवोल्यूशन हुआ तो उसमें एबॉर्शन एक बहुत बड़ा राइट था और वहां चर्च के दबाव में, ये अजीब है कि एक तरफ आप कम्युनिस्ट हैं, चाउसेस्को वहां का कम्युनिस्ट ताना शाह था,
तो कम्युनिस्ट लोग तो रिलीजन में यकीन नहीं करते, लेकिन वहां के चर्च के दबाव में चाउशेस्को ने एबॉर्शन को बैन किया था। मैं ये कहना चाहता हूं कि दुनिया में जो भी बेस्ट सिनेमा है, एक तो वो वहां फ्रीडम ऑफ आइडियाज बहुत है, तो वो पॉलिटिकल हिस्टोरिकल पॉलिटिकल बैकग्राउंड पर फिल्में बनती हैं। यदि वहां कोई लव स्टोरी भी आप देखेंगे तो उसका बैकड्रॉप एक पॉलिटिकल और सोशल होगा। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हम एक तीसरी दुनिया में चले जाते हैं हीरो हीरोइन को लेकर और शूट करते हैं और हमें पता ही नहीं चलता कि ये हीरो कहाँ से आया है, हीरोइन का बैकग्राउंड क्या है, ये इतनी जल्दी जल्दी ड्रेस क्यों बदल रहा है, और हमारे जैसे आप देखते हैं हमें पता नहीं चलता। नहीं नहीं सर, एक मैं एक सवाल रिजू सर से भी पूछना चाहूंगी और आपसे कहना चाहूंगी कि जैसे आपने कहा कि वो जो जल्दी जल्दी कपड़े बदलते समझ में नहीं आता हीरोइंस, मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया कि हीरो डांस कर रहा है, हीरोइन डांस कर रही है, तो बैकग्राउंड में इतने सारे लोगों की क्या जरूरत है। जितने में एक फिल्मकार सुने, जितने पैसे में आप मुझे बताइए, यश चोपड़ा सिलसिला में जो नीदरलैंड के ट्यूलिप गार्डन में जितने पैसे में गाना शूट करते थे उतने में एक इंडिपेंडेंट फिल्म बन जाती थी इंडिया में। बिल्कुल, तो बिल्कुल। मैं आज भी वही हाल है। हम क्योंकि इतने इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स से बात करते हैं और हमारे पास इतनी फिल्में आती हैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स की, और वो उनका कुछ यही हाल होता है। जैसा आपने बोला कि एक जो कमर्शियल फिल्म का गाने का बजट होता है उससे शायद आधा बजट होता है एक पूरी इंडिपेंडेंट फिल्म का। मैं थोड़ा सा फोकस अब शिफ्ट करना चाहूंगा आपका, का जो एक एक्सपीरियंस रहा है एज अ ज्यूरी ऑफ नेशनल फिल्म अवार्ड जो हमारे होते हैं, आईएफएफआई के नाम से जाना जाता है, आईएफएफआई जिसको हम बोलते हैं, जो पहले दिल्ली में होता था वो गोवा में होता है, तो आपका जो जुड़ाव एज अ ज्यूरी हुआ और ज्यूरी के बाद आपने काफी फिल्म फेस्टिवल्स में अपना योगदान दिया उनको स्थापित करने में एंड उनको आप चला भी रहे हैं भी। तो ये शिफ्ट एक पत्रकारिता से इस तरफ आने में ये कैसे हुआ और इसका असर आपकी पत्रकारिता पे क्या हुआ? एक तो हमें बचपन से ये सिखाया गया जो हमारे परिवारों में भारतीय संस्कृति में कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। अभी आप देखिए कि मैंने अभी ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो मुझे लगा कि वर्ल्ड सिनेमा की दुनिया का जो आनंद मैं ले रहा हूं वो अपने नौजवान पीढ़ी में बांटा जाए, अपनी दूसरी पीढ़ी में बांटा जाए। तो इसके कारण हमने कैसे होगा, क्योंकि जो हमारा पूरा जो सिंगल थिएटर का सिस्टम और उसका जो पूरा नेटवर्क था वो कोलैप्स हो गया है। आपको यकीन नहीं होगा कि मैंने हिंदुस्तान की महान से महान फिल्में, चाहे मुगले आजम हो या मदर इंडिया हो या सत्यकाम हो या बाकी सारी फिल्में हो, हमने अपने डुमराव के बिहार के एक छोटे से कस्बे में डुमराव के एक साधारण से सिनेमा हॉल में ₹125 के टिकट में वो फिल्में देखी थी। आज कोई नौजवान जो महान फिल्में देखना चाहे हमारे देश में तो वो कहाँ देखेगा। और मैं नेटफ्लिक्स का जो CEO था वो कैन फिल्म फेस्टिवल में मिला था 2 साल पहले, हमने उससे यही पूछा था कि सिनेमा का जो आनंद है वो एक अंधेरे कमरे में बड़ी स्क्रीन पर ही देखने पर मिलता है, क्योंकि वो एक विजुअल मीडियम है, सिनेमा इज विजुअल मीडियम, उसका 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 पूरा संगीत, उसका पूरा आनंद, उसकी ध्वनि, उसका साउंड, उसके विजुअल्स। तो वो टेड सोरमन जो कह रहा था कि नहीं, हम तो मोबाइल पर भी नई जनरेशन देख रही है और इसी से हमारा बिजनेस चल रहा है, मैंने कहा कि आपका बिजनेस चले, और वहीं कान फिल्म फेस्टिवल ने उसको बैन कर दिया, नेटफ्लिक्स को बैन कर दिया है 3 फिल्म फेस्टिवल ने, क्योंकि नेटफ्लिक्स थिएट्रिकल रिलीज करता ही नहीं है। तो अब क्या हो रहा है कि ये हम लोग इफी में भी आएंगे। अभी आप देखिए, एक नाम लूंगा मैं हिंदुस्तान के 3-4 लोगों का जिनकी फिल्में यूरोप में काफी हिट हो रही हैं। एक तो है चैतन्य तम्हाड़े जिनकी फिल्म आई थी मराठी में कोर्ट, और कोर्ट को वेनिस में 2 अवार्ड मिले थे। इस साल मैंने उनकी नई फिल्म देखी द डिसाइपल, कायरो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में थी, और द डिसाइपल क्लासिकल म्यूजिक पर उनकी फिल्म है, अद्भुत फिल्म बनाई है उन्होंने, तो उनका बड़ा नाम है मराठी के उन लोगों का। दूसरा एक अमित दत्ता हैं जो आर्ट पर बहुत अच्छी फिल्में बनाते हैं, और अमित दत्ता मणिकौल के शिष्य रहे हैं। दूसरे हैं पंजाबी के गुरविंदर सिंह जिनकी चौथी कूट और अन्ना घोड़े का दान 2 बहुत मास्टरपीस फिल्में चली थी, और चौथी कूट तो कान में अनसर्टेन रिगार्ड में भी थी।
तो हमारे जो नौजवान फिल्म मेकर हैं उनकी बहुत सारी फिल्म को यूरोप सपोर्ट कर रहा है, और यूरोप में फंडिंग एजेंसीज हैं इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर के लिए। रोटरडम में पहले CIA बताया जाता है, उसके प्रमाण मेरे पास नहीं है, मैंने BBC और बहुत सारे रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, उसमें है कि CIA जिसकी फंडिंग करती थी, एक हर्बल बाल फंड हुआ करता था रोटरडम में, जिसने काफी फिल्मों को प्रमोट किया है एशिया में, और जर्मनी जो है वो बहुत सारी फिल्मों को फिनांस करता है। फ्रांस में एक गवर्नमेंट की एजेंसी है, ट्रस्ट है, जिसको यूनी फ्रांस कहते हैं, जो क्या करती है कि देश में सिनेमा का टोटल रिवेन्यू जो सरकार के पास आता है उसका 10% वो निकालकर डोनेट करते हैं, यंग फिल्म मेकर को फिल्में बनाने के लिए देते हैं। और इससे पहले आखिर ये फिल्में कैसे बनती है, ऐसे तो नहीं हमारे यहाँ तो हर कोई कैमरा उठा लेता है और फिल्में बनाने लगता है। दुनिया में जिसका भी प्रोफाइल आप पढ़िए रिजू जी, आप जितने भी कैटलॉग देखिए वर्ल्ड के बड़े फेस्टिवल की, और उसमें फिल्म मेकर्स का प्रोफाइल पढ़िए, उसमें पहला होगा कि ही लर्न फिल्म मेकिंग इन फला एंड फला स्कूल ऑफ फिल्म मेकिंग, ऐसे लिखा होता है। यानी कि वो सिनेमा के स्कूलों से निकले हुए नौजवान हैं जो पढ़ाई करने के बाद इतनी उम्दा फिल्में बनाते हैं। मैंने आपको एक कंबोडिया का उदाहरण देता हूं कि कैसे सिनेमा जादू करता है, जहां 25 लाख लोग मारे गए थे। एक रीडी पान नाम का एक फिल्म मेकर है जो पेरिस में रहता है, कंबोडिया में जब वहां तानाशाही आई और उसके परिवार को भेज खेतों में फेंक दिया गया भूखों मरने के लिए, और वो कैसे मारते थे, गोली से नहीं मारते थे, वो आपको बिना खाना दिए आपको बहुत काम करवाते थे खेतों में, और आप स्टारवेशन से भूखमरी से मर जाते थे। उसमें सरवाइव करके रिन्ही पान एक शरणार्थी शिविर में गया, फिर वहां से थाईलैंड होते हुए पेरिस पहुंचा था, और पेरिस में वो बढ़ई का काम कर रहा था, मजदूरी कर रहा था। एक सिनेमा की पार्टी थी जिसके वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए मजदूर के रूप में उसको हायर किया गया, और उसने कंधे पर कैमरा रखा, और उसने वीडियोग्राफी में, जो वीडियोग्राफी का डायरेक्टर था उसके लिए एक मजदूर का काम किया कैमरा उठाने का। वहां उसने कैमरे का जादू देखा और कहा कि अरे बाप रे, ये इतनी बड़ी चीज है सिनेमा, उसका जादू। फिर उसने मजदूरी करके वहां के फिल्म स्कूल में एडमिशन लिया, और उसने फिल्म स्कूल से ग्रेजुएशन किया फिल्म मेकिंग में। पिछले साल रिन्ही पांग को कान फिल्म फेस्टिवल के एक सेक्शन का जूरी का प्रेसिडेंट बनाया गया था। तो चमत्कार दुनिया में, सिनेमा की दुनिया में इस तरह से चमत्कार होते हैं। किसी के पास भी 10-20-100 करोड़ रुपए नहीं होते हैं, लेकिन जुनून है सिनेमा का जो इन लोगों को बड़ा फिल्म मेकर बना देता है। हमारे यहाँ जुनून तो है, लेकिन हमारे यहाँ ट्रेनिंग नहीं है, और हमारे यहाँ प्रॉपर तैयारी नहीं है। हमारे यहाँ केवल एक सपना है जिसके पीछे हमारे नौजवान सिनेमा में आते हैं। दूसरा, हमारे यहाँ पैसे की उतनी कमी नहीं है जितनी कमी इंटेलेक्चुअल प्रिपरेशन की है, कि वो कोई ढंग की ट्रेनिंग करें। और हमारे यहाँ सपोर्ट सिस्टम थोड़ा कमजोर है, इकोसिस्टम थोड़ा कमजोर है जो अच्छे सिनेमा को प्रमोट करे। आपने जूरी की बात की, हम लोग सिलेक्शन जूरी में रहे, और कई बार हमने इंडियन पैनोरमा से फिल्में कंपटीशन के लिए भेजी, और 3 साल मेरा अनुभव रहा, वो भी एक अच्छे ऑफिसर से कान में मेरी मुलाकात हुई थी, और वहां से ये उन्होंने मुझे शामिल किया था। उसमें बहुत फेयर होता है, उसमें बाय एंड लार्ज 90% हमारे देश में जो नेशनल अवार्ड्स हैं और ये हैं, अभी तक जितना होता है 90% फेयर होता है, मेरा ऐसा अनुभव है। किसी का कोई प्रेजुडिस नहीं होता, कोई बड़ा करप्शन उसमें नहीं होता, कोई बहुत बड़ा पक्षपात उसमें नहीं होता। थोड़ा बहुत एक मिसकम्युनिकेशन कहें या एक इग्नोरेंस हो सकती है थोड़ी बहुत, लेकिन ये नहीं होता। तो ये कैसे होगा, ये इसलिए होगा कि आप देखिए कि दुनिया के जितने भी डेवलप कंट्री हैं, वहां हर यूनिवर्सिटी में फिल्म मेकिंग का कोर्स चलता है, और कोर्स ना भी चलता हो तो फिल्म स्टडीज का डिपार्टमेंट है। जैसे अमेरिका में, मान लीजिए अमेरिका के लगभग सारी यूनिवर्सिटी में एक क्रिएटिव राइटिंग का डिपार्टमेंट है, यानी कि आप मास्टर डिग्री भी करेंगे, आपको फेलोशिप मिलेगी, और आपका करना क्या है, 2 साल पढ़ाई क्या है, आपको एक नॉवेल लिख कर देना है, और उसी नॉवेल के असेसमेंट पर आपको डिग्री मिल जाएगी। आप हिंदुस्तान में सोच सकते हैं क्या कि कोई ऐसा क्रिएटिव राइटिंग में मास्टर डिग्री हो? तो जितने भी ये क्रिएटिव राइटिंग है, इंटेलेक्ट है, आर्ट और कल्चर है, इसको हमने पिछवाड़े में फेंक रखा है। हम केवल एक ऐसा नागरिक बना सकते हैं, ऐसा क्या कर सकते हैं, ऐसा क्या कर सकते हैं कि ये जो आप जैसे बोल रहे हैं इंटेलेक्ट डेवलपमेंट
के लिए और इस तरह की क्रिएटिव राइटिंग के लिए क्या किया जाना चाहिए, किस तरह से एक नई पीढ़ी को तैयार करें और उनको क्या सुविधा प्रदान करें? देखिए इस बारे में इसको देखिए, मैं तो करियर काउंसलर भी रहा हूँ, साइकोलॉजिस्ट भी रहा हूँ, मुझे पता है जब हम बचपन में हमारे रोल मॉडल क्या होते थे, यानी कि हम जब स्कूल से बंक करके सिनेमा देखने जाते थे तो जो सिनेमा हॉल का गेट कीपर होता था वो हमारे लिए सबसे पावरफुल रोल मॉडल होता था, क्योंकि वो बिना पैसे के हमें सिनेमा में घुसा देता था, तो हमें लगता था कि वो गेट कीपर बहुत पावरफुल है। तो हम क्या करते थे कि आधी फिल्म एक बंकिंग में देखते थे और इंटरवल के बाद की आधी फिल्म दूसरा बंक करके देखते थे, क्योंकि हम 3 घंटे के लिए तो स्कूल से भाग नहीं सकते थे। तो उसी तरह से हम जब तक हम जब हमारी पढ़ाई लिखाई हुई तो ट्रेन में हमने विदाउट टिकट जाकर, जैसे हम डुमराव से बनारस और पटना भाग आते थे, पैसे होते नहीं थे तो हम बिना टिकट जाते थे फिल्में देखने, क्योंकि अच्छी और नई फिल्में तो वहीं रखती थी बड़े शहरों में, तो उसमें टीटी होता था ट्रेन का, तो हम सोचते अरे बाप रे टीटी हमें बिना पैसे के वहां तक ले जाता है। तो अब हमारा शिफ्ट हुआ फोकस कि गेट कीपर से टीटी को हमने पावरफुल समझना शुरू किया, उसके बाद हमें लगा कि वो बहुत पावरफुल है। उसी तरह से सबसे पहले जरूरी है कि आप, जैसे म्यूजिक में होता है, म्यूजिक में जैसे मोहम्मद रफी, लता मंगेशकर, किशोर कुमार, मुकेश और आज के जितने भी गाने वाले लोग हैं, यदि आप उनकी हिस्ट्री सुनो तो वो सिनेमा में गाने से पहले उन्होंने क्लासिकल म्यूजिक का अभ्यास किया हुआ होता है। बिना क्लासिकल म्यूजिक के अभ्यास के आप सिनेमा का भी अच्छा गाना नहीं गा सकते, है ना। उसी तरह बिना वर्ल्ड सिनेमा को देखे हुए, समझे हुए, पढ़े हुए आप बहुत अच्छा सिनेमा नहीं बना सकते। तो हमें ये करना चाहिए कि हमें देश में कम से कम हर जगह एक फिल्म लिटरेसी का मूवमेंट चलाना चाहिए, जो आपका लिफ्ट फेस्ट है ना, लिफ्ट, तो लिफ्ट में एक जोड़िए कॉन्सेप्ट, फिल्म लिटरेसी का कॉन्सेप्ट जोड़िए। और आप जैसे मैं एफटीआई नहीं गया होता मान लीजिए, तो मुझे पता ही नहीं होता कि डेसिका की बाइसिकल थीफ क्या है, गोदार का ब्रेथलेस क्या है, मुझे पता ही नहीं होता ना। मैं तो इसी कूड़े कचरे को समझता कि यही धन्य है और यही महान है। तो जब तक आपको टेस्ट नहीं मिलेगा, जैसे कि हमारे महात्मा गांधी और पंडित नेहरू और गोखले वगैरह ये सब लंदन नहीं गए होते, तब तक उनको फ्रीडम का टेस्ट नहीं पता चलता। हिंदुस्तानी जब लंदन गए पढ़ने, तब उनको पता चला कि व्हाट इज फ्रीडम, फ्रीडम का मतलब क्या है, क्योंकि लंदन इंग्लैंड फ्री देश था। तब जब तक आप सिनेमा के असली टेस्ट को नौजवानों तक नहीं ले जाएंगे, तब तक उनको पता कैसे चलेगा। अभी किम की डुक की डेथ हुई है, आप देखिए किम की डुक साउथ कोरिया का बहुत बड़ा स्टार है, और अभी मुझे मेरे दोस्त गिरीश कासरावली, जो कन्नड़ के बहुत नामी फिल्में कर रहे हैं, जिनको 14 नेशनल अवार्ड मिले हैं गिरीश कासरावली को, तो कासरावली कह रहे थे कि उनकी बेटी ऑस्ट्रेलिया में पढ़ती है और एक अमेरिका से पढ़कर कहीं से आई है, कहती है कि अजीत जी वहां वांगकार वही सुपर स्टार है, वांगकार वही। तो मैं तो वांगकार वही को पढ़ चुका था, देख चुका था, वो हांगकांग का सबसे बड़ा सेलिब्रिटी, आज पूरे यूरोप अमेरिका की यंग जनरेशन वांगकार वही की फॉलोअर हो गई है। तो हमारा नौजवान तो वांगकार वही को जानता ही नहीं है। आप देखिए लव पर, प्रेम, हम कहते हैं ना हमारा बॉलीवुड लव स्टोरी बनाता है, प्रेम पर वर्ल्ड की जो सबसे बड़ी फिल्म है, जो अभी तक है 20 साल से नंबर वन ट्रेल कर रही है, वो उस फिल्म का नाम है इन द मूड फॉर लव। इन द मूड फॉर लव वांगकार वाई की फिल्म है, आप कभी देखिएगा इसको, इस फिल्म को, और तब आपको पता चलेगा कि लव क्या होता है और सिनेमा उसको कैसे किस ऊंचाई पर ले जाता है, जिस महानता में। तो हमें एक फिल्म लिटरेसी का आंदोलन चलाना होगा, जैसे एक जमाने में हमारे हिंदुस्तान में, जो बज्जू भाई बताते हैं कि जिस समय वो कोलकाता में थे तो पश्चिम बंगाल में फिल्म सोसाइटीज होती थी, जो ट्रकों पर और छोटे छोटे गाड़ियों में प्रोजेक्टर और सिनेमा की रीलों को लेकर गांव-गांव फिल्में दिखाती थी। तो जी हमारा बिल्कुल एक प्लान है, हमारी एक बिल्कुल ऐसी स्कीम है, अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाएं तो हमने उसको नाम ही दिया है लिफ्ट इंडिया कारवां। तो हमारा उद्देश्य ही वही था और हमने वो बिल्कुल प्लान किया हुआ है कि जो फिल्में हमारे फेस्टिवल में आते हैं और जो हमें सिलेक्ट करते हैं, खासतौर पर जो अवार्ड विनिंग फिल्में होते हैं, उनको हम गांव-गांव, शहर शहर लेकर जाएं, एक गाड़ी में एक पर्दा लेंगे, हमारे पास अपना प्रोजेक्टर भी है, स्पीकर भी है, सब कुछ है, पूरी तैयारी थी ये सब करने की, बट दुर्भाग्य की ये लॉकडाउन शुरू हो गया और इकोनॉमिक स्टेट जो है वो इतनी सब अस्त व्यस्त कर दिया और हमारे जो स्पॉन्सर्स हैं वो भाग गए
और तो हम जो वो जो आप जैसे बोल रहे हैं कि हम यहाँ हम अपने देश में सिर्फ सपने होते हैं नौजवानों के पास, तो हम उन सपनों के साथ ही जी रहे हैं. बट आई एम श्योर कि लॉकडाउन खत्म होते ही वी विल बी बैक. और दो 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 उदाहरण आपको संक्षेप में देता हूँ कि सिनेमा कैसे चमत्कार करता है. ये मैंने देखा, आप देखिए ईरान में, ईरान का एक फिल्म मेकर है जिसको ईरान सरकार ने हाउस अरेस्ट किया हुआ है. उसकी फिल्म कान में थी, उसको जाने नहीं दिया. यूरोप के सारे प्रेसिडेंट ने और प्राइम मिनिस्टर ने अपील की, लेकिन ईरान ने उसको जाने नहीं दिया. और एक को पुतिन ने रोक लिया वहां मास्को में, दो लोगों को जाने नहीं दिया गया था. जफर पनाही उसका नाम है. जफर, हर हिंदुस्तान की हर औरत को उसकी ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए. जफर पनाही की फिल्म 2006 में आई है, जिसका जिसका नाम है ऑफ साइड. ऑफ साइड जो फुटबॉल का ऑफ साइड होता है, जफर पनाही की फिल्म है ऑफ साइड. ऑफ साइड में ये बताता है वो कि ईरान में लड़कियों का फुटबॉल मैच देखना बैन है, और उसमें कुछ लड़कियां मर्दों का वेश पहनकर स्टेडियम में घुस जाती हैं. ईरान वर्ल्ड कप में फाइनल में खेल रहा है, और राष्ट्र है ना, तो राष्ट्रवाद का उन्माद है लड़कियां. वही फिल्म मेकर सवाल उठाता है कि क्या इस राष्ट्रवाद में लड़कियों का कोई साझेदारी है कि नहीं. आप 50% वीमेन को इस राष्ट्र से अलग कर देंगे तो फिर कैसा राष्ट्रवाद होगा. अब जाकर 3 साल पहले 4 साल पहले ईरानी गवर्नमेंट ने लड़कियों को फुटबॉल मैच देखने की आजादी दी है, उसकी इजाजत दी है. एक फिल्म कितना पहले ये विजन देखती है. दूसरा, सऊदी अरबिया में जो नया क्राउन प्रिंस है जेद्दा, वो सुन्नी मुसलमान है, बहुत कट्टर माने जाते हैं, जहां सिनेमा नामा कुछ नहीं था. उस उसको कहते हैं मोहम्मद बिन सलमान ने, जो सऊदी अरबिया का क्राउन प्रिंस है, उसने जेद्दा में पहला सिनेमा हॉल खोला है. 18 अप्रैल 2018 को एक सिनेमा हॉल खोला उसने. और पूरा इजिप्ट में मैंने देखा कि सिनेमा ने पूरी अरब दुनिया को बदल दिया है. पूरे इजिप्ट में जब से उसकी ये लॉरेंस ऑफ अरेबिया में ओमर शरीफ वहां का इजिप्शियन एक्टर था जो हॉलीवुड में गया, उसके बाद से इतनी बड़ी ट्रेडिशन आई इजिप्ट में कि वहां एक दाढ़ी वाला मुल्ला मुझे नहीं दिखा और एक बुरके वाली औरत नहीं दिखी. ये कैसे संभव हुआ इजिप्ट में? सिनेमा के कारण संभव हुआ. तो मैंने अपने आर्टिकल में लिखा कि अरब दुनिया को सिनेमा ने बदल दिया है पूरी की पूरी तरह से. तो मैं कहता हूं कि सिनेमा समाज को नहीं बदलता, सिनेमा लोगों को बदलता है और लोग समाज को बदलते हैं. और सिनेमा से कई अच्छी क्रांतियां हुई हैं दुनिया में, जिस तरह से लोग काम कर रहे हैं. अरब में आप सोच सकते हैं, अमेरिका उनके पीछे खड़ा है, उनके पीछे ब्रिटेन खड़ा है, वो सब. जी सर, लेकिन कितनी दुर्भाग्य की बात है कि आप इतना घूमे, 30 साल आपने पत्रकारिता में बिताई और अभी भी आप कर रहे हैं, हम अपने हिंदुस्तान की जनता को बदल पाए? नहीं, इसीलिए कि हमने अच्छा सिनेमा नहीं बनाया. आप देखिए कि जिस समय अच्छे फिल्में बने, आप देखिए, आप धर्मेंद्र, मैं एक उदाहरण देता हूं आपको. आप धर्मेंद्र हमारे बहुत बड़े सुपरस्टार थे, रहे. धर्मेंद्र की एक फिल्म सत्यकाम को छोड़ दें तो धर्मेंद्र ने क्या किया है सारी जिंदगी. उनकी सत्यकाम को छोड़कर एक कोई फिल्म ऐसी जिसको हम जिस पर किताब लिखना चाहें और जिसको हम वर्ल्ड लेवल पर करें. अमिताभ बच्चन का हमारे बॉलीवुड ने क्या किया? अमिताभ बच्चन की मैं दो फिल्मों का नाम लूंगा, तीन फिल्मों के अलावा. मैंने हिंदुजा जी ने जब अमिताभ बच्चन से बात की तो उन्होंने कहा कि अजीत राय तो कहते हैं कि तुमने केवल सारी जिंदगी में 3 ही फिल्में की हैं. एक फिल्म है नमक हराम, दूसरी फिल्म है आनंद, और तीसरी फिल्म जो अमिताभ बच्चन ने सुपर की है वो अंग्रेजी की फिल्म है ऋतुपर्णो घोष की, द लास्ट लियर. ये तीन फिल्मों को छोड़कर उन्होंने कोई क्वालिटी फिल्म ही नहीं की. ओम पुरी को मैं यहाँ याद करना चाहूंगा. ओम पुरी के हिस्से में 26 इंटरनेशनल फिल्में हैं, जिसमें हॉलीवुड की सिटी ऑफ जॉय से लेकर और माई सन इज फैनेटिक और ईस्ट इज ईस्ट लंदन की फिल्मों तक, और 100 फुट जर्नी से लेकर. क्या उस आदमी का ऑस्कर में, हमारे ऑस्कर ने किसी हमारे फिल्म मेकर को याद किया है क्या? उसने ओम पुरी को याद किया. एकेडमी अवार्ड्स में आप याद कीजिए, जब ओम पुरी की डेथ हुई थी तो एकेडमी अवार्ड ने उनको ट्रिब्यूट पेश किया गया था. तो ये जी, आपकी आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बात यहाँ कहना चाहूंगा कि वी आर प्राउड दैट हमारा यहाँ जो बेस्ट एक्टर अवार्ड है वो श्री ओम पुरी जी की याद में है, उसको ओम पुरी अवार्ड के नाम से जाना जाता है. तो ये आपके लिए एक, ये तो बहुत अच्छी, मैं आपको कांग्रेचुलेशन दूंगा, कांग्रेस फॉर दैट.
मैं ओमपुरी की एक ही एक वाक्य आपको सुनाना चाहता हूँ जिसने मेरा जीवन बदल दिया। मेरे बड़े अंतरंग संबंध थे, हम लोग घंटों बात करते थे रात रात भर, बहुत लेट नाइट। मैंने जहां भी फिल्म फेस्टिवल किया ओमपुरी आए, उन्होंने हमसे पैसे तक नहीं लिए टिकट के, और सब ओमपुरी ने कहते हैं कि देखो अजीत की जब चलते चलते तुम्हें लगे कि तुम बंद गली के आखिरी मकान तक पहुंच गए हो और आगे कोई रास्ता नहीं है और यही अब खत्म है सब कुछ, तभी ईश्वर किसी को देवदूत के रूप में तुम्हारे पास भेजता है। वो तुम्हारा हाथ पकड़कर बस एक रास्ता दिखा देता है कि ये तुम्हारा रास्ता है, यहां से चले जाओ। ये वाक्य ओमपुरी का मैं कभी नहीं भूल सकता। तो मेरे भी जिंदगी में जब भी कभी कुछ ऐसा आया कि ऐसा संकट हो गया, ऐसी चीजें हो गई, तो कोई ना कोई ऐसा देवदूत की तरह आता गया। और अभी तो मैं इजिप्ट से एकदम ओवर वेल हूं, जिसको अरबों का, हमारे हिंदुस्तानियों से और अरबों का 5,000 साल का रिश्ता रहा है, जब न इस्लाम था न क्रिश्चियनिटी थी न हिंदुत्व था, यानी कि धर्म के और ये जात समुदाय के पहले भी ये सभ्यता थी। और वो इजिप्ट जिनकी इंजीनियरिंग इतनी कमाल की थी कि 1869 में उन्होंने नकली समुद्र को बनाकर स्वेज कैनाल बनाया ताकि ब्रिटेन से आने वाला जहाज 24 घंटे पहले हिंदुस्तान पहुंच सके और उसको अफ्रीका का चक्कर ना लगाना पड़े। उस स्वेज कैनाल मैंने देखा, उसकी जो यूजीन थी स्पेन की महारानी, जिसका महल था जिसमें इनॉग्रेशन किया गया था, जिसमें हम लोग ठहरे थे, वो अरब, पूरी अरब दुनिया बदल रही है। जो कर्फ्यू फिल्म है अमीर रामसे की, जो अभी वहां तहलका मचा रही है इजिप्ट में, आप सोचिए कि चाइल्ड सेक्सुअल एब्यूज पर, आप मुस्लिम देश में सोच सकते हैं कि वो फिल्म कि एक बाप अपनी कमसिन बेटी का रेप करता है और माँ इसके लिए वो उस अपने पति को जान से मार देती है, माँ जेल चली जाती है और जेल से लौटती है तो बेटी और माँ और दामाद और पूरा जो 3 जनरेशन है औरतों का, इतना बोल्ड सब्जेक्ट कहाँ हम सोच सकते थे पहले। अब अरब सिनेमा उसको ले आ रहा है उस तरह से। रूस में जितने भी इस समय तानाशाही के खिलाफ जो, सर हमने ऐसी मूवीज देखी हैं, आपने लिफ्ट इंडिया फिल्म महोत्सव में ही देखी हैं, जो कि यू नो ईरानी नहीं बनाई हैं ऐसे सब्जेक्ट्स पे जो कि वहां नहीं दिखा सकते, वो वहां दर्शा नहीं सकते, पर उनको ये एहसास है कि ये हमारे देश में प्रॉब्लम है और ये पूरे इनफैक्ट पूरी वर्ल्ड की प्रॉब्लम है। तो ऐसा नहीं है कि जागरूकता नहीं है, है, पर दुर्भाग्य की बात यह है कि हिंदुस्तान में जागरूकता की जरूरत है जो नहीं। हिंदुस्तान में तो बहुत ज्यादा फिल्म, मैं फिर वापस लौटूंगा फिल्म लिटरेसी पर, फिल्म स्टडीज और फिल्म लिटरेसी, क्योंकि मेरा एक स्लोगन था कि जो चीज आपको एक पूरी किताब नहीं पढ़ा सकती वो 3 घंटे की फिल्म आपको पढ़ा सकती है। आप जी हिटलर हाँ, के नाजी दौर को जी। और हमारी मम्मी अभी भी बोलती है कि आपके जिंदगी के सफर में जब आप ऊपर चढ़ते जाते हैं तो हमेशा एक जैसे आपका पतन भी आता है, जब आपको ऊपर जाने को मिलता है तो जब पतन आता है, जिस सीढ़ियों से आप चढ़ के जाते हैं और जो लोग आपका हाथ पकड़ के आपको चढ़ाते हैं, जब आप वापस आते हैं तो वही लोग वो वही रहते हैं आपके लिए, पर आप उनको भूल जाते हैं। तो मैंने पहली बार जब बहुत पहले की 92 की बात है, जब मैंने अपने गुरु रामगोपाल बजाज की एक फिल्म देखी थी, टेली फिल्म थी, जिसका नाम था विद्रोह या कुछ नाम था, जिसमें वो एक रिश्वतखोर क्लर्क बने हैं और उनकी आंखें ऐसे लगती हैं जैसे कोल्ड मर्डर वाली और उस तरह से, और एकदम, और एक लड़का प्रतिशोध, उस प्रतिशोध प्रतिशोध पता नहीं वो डीवीडी कहाँ होगी, जो आपको कहीं से वो हासिल करनी चाहिए। अद्भुत टेलीफिल्म थी। तो उसके बाद मैंने पूछा था उनसे बाद में जब हमारी दोस्ती हो गई, मैंने कहा आप तो थिएटर के हैं, एनएसटी के डायरेक्टर हैं, आप ये सब क्यों फिल्में करते हैं? तो उन्होंने कहा कि देखो मीडियम में कोई दोष नहीं होता, जैसे विज्ञान वरदान है या अभिशाप, हम तुम पढ़ते थे ना अपने मिडिल स्कूल में, तो विज्ञान तो विज्ञान है भाई, आप उसको वरदान बना लो या अभिशाप बना लो, उसी तरह एक एक्टर को हर मीडियम में काम करना चाहिए। अब हिंदी में हमारे यहाँ क्या क्राइसिस हो गई है, जैसे आप कभी थिएटर के दो सबसे बड़े मार्केट हैं, एक तो ब्रॉडवे है न्यूयॉर्क का जहां हम लोगों ने नाटक देखे थे, वहां हॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार्स भी थिएटर में काम करते हैं, और एक पिकेडली सर्कस लंदन का है जहां बहुत बड़े बड़ी इकोनॉमी है, और मास्को का, ये 3 जो सेंटर्स हैं जहां कई हजार करोड़ का बिजनेस थिएटर करती है। तो उसमें सिनेमा के कलाकार थिएटर में आते हैं, थिएटर वाले सिनेमा में आते हैं, उनमें कोई एरोगेंस नहीं होता, महानता का अहंकार। हमारी मुंबईया फिल्म इंडस्ट्री
जैसे बनारस के बारे में कहते हैं कि वो शंकर के त्रिशूल पर बसी हुई नगरी है, वो न स्वर्ग में है, न नरक में, न पृथ्वी में, न पाताल में, उसी तरह जो बॉलीवुड है, मुझसे दुनिया भर में बॉलीवुड के बारे में सवाल पूछा जाता है। इंटरेस्टिंग ये होता है कि लंदन में हाउस ऑफ लॉर्ड्स में एक हमारा सेशन होता है हर साल, जो वो लोग मुझे इन्वाइट करते हैं और 6-7 MP होते हैं, वो बॉलीवुड के बारे में खूब सवाल पूछते हैं। जैसे किशोर देसाई के पति हैं मेघनाथ देसाई, और कई लोग उसमें आते हैं। अब तो हमारे एक रामी रंजन दोस्त है, वो भी MP हो गए, तो वो पूछते हैं बॉलीवुड। मैंने कहा कि बॉलीवुड के बारे में मत कुछ पूछिए, वो एक अलग दुनिया है, अलग प्लानेट है, उसका इस दुनिया देश से कोई लेना देना नहीं है। अब मैं बॉलीवुड को बात हो रही है कि बॉलीवुड से उसको यूपी नोएडा या दिल्ली की तरफ कहीं एक नई फिल्म सिटी बनाई जाए, तो बॉलीवुड तो बॉलीवुड रहेगा, लेकिन एक नई बॉलीवुड की तर्ज पर ही एक नया बॉलीवुड बनाया जाए, तो उस बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, बॉलीवुड तो नहीं बना रहे हैं, वो फिल्म सिटी बना रहे हैं, और हमारे यहाँ दावे बहुत बड़े बड़े किए जाते हैं, जिसको नामवर सिंह, एक बार हम और प्रोफेसर बजाज नामवर सिंह के साथ कहीं जा रहे थे, तो नामवर सिंह ने कहा कि हमारे भीतर इतना बड़बोलापन है कि हम कहते हैं ना, जैसे कि हमारे दादा ने घी खाया था, आप मेरा हाथ सूंघ लीजिए। तो मैंने बड़बोलापन बहुत है मैंने हमारे यहाँ। और नामवर सिंह कहते थे कि अहंकार जो है वो गरीबी का गहना होता है, तो चूंकि पूरा उत्तर भारत और हिंदी प्रदेश भयानक रूप से गरीब रहा है, तो यहाँ अहंकार के अलावा कुछ है नहीं, बड़बोलापन के अलावा कुछ है नहीं। तो मेरा सैद्धांतिक सहमति मेरी योगी आदित्यनाथ के इस कदम पर है कि हिंदी इलाके में हिंदी का सिनेमा बनना चाहिए। यदि हिंदी इलाके में हिंदी का सिनेमा बनेगा, तो हिंदी के बहुत सारे कलाकारों को और इस विधा से जुड़े लोगों को पलायन करके विस्थापित होकर मुंबई नहीं जाना पड़ेगा। तो इसका इसकी वजह यह है कि अब यहां बनेगा तो रोजगार बनेगा, लेकिन यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स उसको सफल नहीं होने देंगे। जैसे मैं कहता हूं ना, मुझे, मैं प्रधानमंत्री मोदी जी की भी बारे में कहता हूं कि जिस नौकरशाही ने मनमोहन सिंह को सफल नहीं होने दिया, वो नौकरशाही नरेंद्र मोदी जी को कैसे सफल होने देगी? क्योंकि हमारी ब्यूरोक्रेसी एक ऐसी जटिल चीज है कि वो हर चीज का चूचू का मुरब्बा बना देती है। तो योगी जी की भावना बहुत अच्छी है, हाँ, हम जो योगी जी की भावना बहुत अच्छी है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट कौन करेंगे? IAS ऑफिसर करेंगे, नौकरशाही करेगी, तो वो नौकरशाही इसको बनने ही नहीं देगी। जैसे आपने एक नाटक देखा है, अजय शुक्ला का नाटक है, चित्रंजन त्रिपाठी ने, NSDN है जिन्होंने उसको NSD रिपोर्टी के साथ किया था। आप देखिए ताजमहल का टेंडर, मैडम आप जरूर देखिएगा ये नाटक, ताजमहल का टेंडर। उस नाटक में ये कल्पना की गई है कि जब जिस शाहजहां इस समय होता और वो अपनी बीबी मुमताज की याद में ताजमहल बनवाना चाहता, तो आज के जो ब्यूरोक्रेट्स और ऑफिसर्स हैं वो क्या करते, वो 20-30 साल लगा देते टेंडर निकालने में, और उसके बाद शाहजहां मर जाता। शाहजहां और मुमताज दोनों का एक साथ ही बना देते। मैंने ये अद्भुत नाटक है उसका भाई, तो जी, जी, जी। उसमें तो ये बहुत अच्छी बात आपने बोली। पॉजिटिव रहना चाहिए, हमको पॉजिटिव रहना चाहिए और हमको पूरा सपोर्ट करना चाहिए। मैं तो बिल्कुल पॉजिटिव हूं कि यहां के लोगों को मुंबई में, और हम सब मिलकर ये पॉजिटिव नोट पे काम करेंगे, तो क्यों नहीं, एक एक बूंद से बनता है। फिल्म सिटी बनी थी पहले, सुन लीजिए ना, नोएडा में बहुत गाजे बाजे के बाद साथ फिल्म सिटी बनी थी, और उस फिल्म सिटी का क्या हश्र हुआ? आज उसमें क्या हो रहा है, वहाँ इंडिया टुडे का दफ्तर खुल गया, क्योंकि और कोई फिल्में नहीं बन रही हैं, वहाँ टाइम्स ऑफ इंडिया शिफ्ट हो गया, दैनिक भास्कर, सारे अखबार, और ये वेद मारवाह ने, कोई मारवाह स्टूडियो खोल दिया उन्होंने, संदीप मारवाह ने, और ये सब चल रहा है, तो फिल्म सिटी फ्लॉप हो गई। तो अब मेरा ये कहना है कि आप बिना किसी तैयारी के, प्लानिंग के, और फिर वो फिल्में दिखाई कहाँ जाएंगी? रिजो सबसे बड़ा सिस्टम, हमारे देश की सबसे बड़ी क्राइसिस है, इसको ध्यान दीजिए, कि आज की डेट में एक फिल्म बनाना उतना मुश्किल नहीं है जितना कि उसको रिलीज करवा देना थिएटर में, और उसका रेवेन्यू रिटर्न आना, ये बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि यदि हम, मान लीजिए आप कोई 4 करोड़ की फिल्म बना रहे हैं, शाहरुख खान 100 करोड़ की फिल्म बना रहे हैं, ठीक है, इतने का फासला है, लेकिन उसका प्रोमोशन का खर्चा आपका भी 20 करोड़ होगा, शाहरुख खान का भी 20 करोड़ होगा, बिना उस प्रमोशन के आपकी फिल्म चल ही नहीं सकती।
तो जब जोगी जैसे कि फ्रांस ने किया, फ्रांस ने क्या किया कि अपना 30% सिनेमा हॉल फ्रेंच के लिए आउटसाइडर के लिए रखा, 70% फ्रेंच फिल्मों के लिए रखा। बंगाल में ये एक्सपेरिमेंट हो चुका है कि बंगाल में बंगाली फिल्मों के टिकट रेट जब 2 रुपए के थे, हिंदी फिल्मों के 10 रुपए के थे कोलकाता में, बंगाल में। तो आप जब तक उत्तर प्रदेश में, और मैंने कान फिल्म फेस्टिवल मुलायम सिंह यादव की गवर्नमेंट थी इससे पहली, फिल्म बंधु एक योजना उत्तर प्रदेश में है जो फिल्म में सब्सिडी देती है। उस सब्सिडी के करप्शन के बारे में मैंने कान फिल्म फेस्टिवल के इंडियन पेविलियन में बोल दिया था। तो यहाँ इनके जो मुलायम सिंह के प्रतिनिधि थे वो ऐसा लगा कि वो मेरा गला घोट देंगे वहां, क्योंकि सच्चाई ये थी कि उस सब्सिडी में क्या होता है, आप 1 करोड़ की कोई घटिया फिल्म बनाते हैं, 4 करोड़ का बिल बनाते हैं, 4 करोड़ में आपको 2 करोड़ मिलता है या 1 करोड़ भी मिलता है, 2 करोड़ मिलता है, 1 करोड़ आप रिश्वत में देते हैं, 1 करोड़ आपको फायदा होता है। ये पैटर्न उत्तर प्रदेश के फिल्म बंधु में शुरू से चल रहा है और यही झारखंड में भी चल रहा है और यही गुजरात में भी है, हर जगह है। तो हमारे हमारे डीएनए में करप्शन और काम चोरी हमारे डीएनए में आ गई है, तो हम कैसे एक बहुत उम्दा और उस तरह की चीज बना लेंगे। फिर भी मुझे उम्मीद है, जैसा कि आप कह रही हैं, हमें पॉजिटिव नोट से लेना चाहिए, उम्मीद करनी चाहिए कि फिल्म सिटी बन जाएगी। जब अर्णब गोस्वामी पॉजिटिव नोट पे जेल जाके बाहर आ सकते हैं, हाँ, तो हम क्यों नहीं एक एफर्ट लगा सकते, छोटी सी? नहीं, हम बिल्कुल एफर्ट लगा सकते हैं, क्योंकि आप देखिए रामोजी राव फिल्म सिटी वर्क कर रही है ना, हैदराबाद वाली। एब्सोल्युटली कर रही है, हैदराबाद में ही बैठी हैं और वहीं से ये बात कर रही हैं, ये हैदराबाद की वासी हैं। और आप चेन्नई की जितनी फिल्म इंडस्ट्री और फिल्म सिटी है, मैं वहां भी गया हूँ, उसमें भी हमारे जो टीचर हुआ करते थे एक एफटीआई में, जो पढ़ाने आते थे, जिनको फिल्म इकोनॉमिक्स और मेलो ड्रामा की मास्टरी हासिल थी, वो भी कमल हासन के दोस्त हुआ करते थे, वो मिस्टर प्रसाद, तो वो भी तो चेन्नई में, वो सारी फिल्म सिटी रन कर रही है चेन्नई में। कोलकाता में फिल्म सिटी रन कर रही है अच्छे से, त्रिवेंद्रम में रन कर रही है, बैंगलोर में कर रही है, तो हमारे हिंदी प्रदेश में क्यों नहीं कर सकती, उसको करना चाहिए। ये बात तो सोचने वाली है, तभी तो ये मुहिम बेचारे अर्णब जी ने शुरू करी है कि नहीं भाई सच्चाई के लिए बोलो। और मैं रिजू एक और आंदोलन चलाइए इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर के लिए, जिससे इंडियन सिनेमा को बहुत राहत होगी। मैं उसका, मैंने सेक्रेटरी कल्चर से भी कहा, मिनिस्टर से भी कई बार कहा कि एक इंडिपेंडेंट फिल्म आप ऐसा कीजिए कि देश में जितने डिस्ट्रिक्ट हैं वहां एक, जैसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में 150 की कैपेसिटी का सम्मुख ऑडिटोरियम है, आप एक कल्चरल कॉम्प्लेक्स बनवा दे सरकार, उसमें एक ऑडिटोरियम हो, एक कॉफी टी का शॉप हो और एक वहां बुक स्टॉल हो, और उसमें लागत खर्च पर 1 सप्ताह के लिए इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर को वो हॉल दे दिया जाए अपनी फिल्म को दिखाने के लिए। तो यदि हमारे देश में 1000 ऐसे सेंटर्स बना दिए जाएं, 1000, उसी दिन इंडियन सिनेमा का 10 गुना विकास हो जाएगा, क्योंकि आप कोई इंडिपेंडेंट फिल्म बनाएं, कम से कम साल में 52 इंडिपेंडेंट फिल्म को 1000 स्क्रीन मिल जाएगी और उससे उसकी लागत निकल आएगी, क्योंकि एक मल्टीप्लेक्स में जाकर सिनेमा देखने का एवरेज खर्चा 500 रुपए होता है आज की डेट में, और जिस देश में करोड़ों की आबादी रोज 10 रुपए में गुजारा करती हो, वो 500 रुपया कहाँ से खर्च कर पाएगा। तो हमने सिनेमा देखने का लोकतांत्रिक अधिकार जो जनता का है वो इस नए कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर ने छीन लिया है। तो यदि 1000 गवर्नमेंट ऑडिटोरियम्स हो जाएंगे इस देश में, तो एक इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर को 1000 स्क्रीन मिल जाएगी, और इसमें बुराई नहीं है। सरकार हमसे एंटरटेनमेंट टैक्स लेती है, प्लस मैंने किसी को कहा कि हाई कोर्ट में रिट दायर करो कि सिनेमा के नाम पर गवर्नमेंट जो एंटरटेनमेंट टैक्स लेती है उसका जो टोटल कलेक्शन होता है वो उसका सरकार क्या करती है, सरकार से पूछा जाना चाहिए ना। बहुत ही वाजिब सवाल है ये, वो आपको नहीं बताएंगे। एंटरटेनमेंट टैक्स हमसे क्यों लेते, जो आप टिकट, हम टिकट कटाते हैं मल्टीप्लेक्स में सिनेमा हॉल में जाते समय। मैं जब अपने डुमरा में, मैंने 82-83 में जो फिल्में देखता था, तो उसमें जैसे 5 रुपए का टिकट होता था तो 3 रुपया 40 पैसा टैक्स में जाता था और 1 रुपया 60 पैसे का टिकट होता था। तो वो 3 रुपया 40 पैसा पूरे देश से जुड़कर आप सोचिए कि कितना पैसा, कई 1000 करोड़ बनता होगा, उसका सरकार क्या करती है? उसने क्या, सरकार ने कोई ऑडिटोरियम बनवाया, कोई सब्सिडी दी, कोई किसी की मदद की, वो कहाँ गया वो पैसा? ये सवाल पूछना चाहिए जनता को।
जी, इसीलिए तो आप जैसे पत्रकार हैं और हम आप जैसे पत्रकारों को सम्मानित करते हैं और आपकी हौसला अफजाई करते हैं, और हम इस बारे में बहुत खुश भी होते हैं कि आप इस तरह के सवाल उठाते हैं, जनता के सामने में रखते हैं, हमारे सामने में रखते हैं, और ये बातें हम सरकार तक पहुंचा सकें ताकि वो इस बारे में विचारें और कुछ ना कुछ इसमें जो सोल्यूशन जिसको बोलते हैं हम, उस तक पहुंचे, निष्कर्ष तक पहुंचे, और जो आप चाह रहे हैं और जो कह रहे हैं उसका अगर वो 10% भी वो कर पाए तो बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। ओवरनाइट तो कुछ चीजें नहीं हो सकती हैं। तो अजीत जी, इस नोट पे हम इस सेशन को यहाँ रैप करते हैं। बहुत समय हो गया क्योंकि आपके साथ हम चाहते हैं कि पूरा दिन बात कर सकते हैं। आपके पास बहुत इश्यूज हैं, बहुत सी कहानियां हैं, इतनी सारी फिल्में आपने देखी हैं जिसके बारे में आप हमें बता सकते हैं। इनफैक्ट इसी सेशन में हमें इतनी चीजें पता चल गई आपके द्वारा जिससे हमें और कॉन्फिडेंस हुआ हमारे ऊपर, अपने ऊपर, कि हमने एक बहुत सही नाम चुना इस ऑनर के लिए। और बहुत बहुत थैंक यू टू यू दैट यू हैव एक्सेप्टेड आवर ऑफर एंड आपने हमें इतना समय दिया। और मैं बिल्कुल चाहूंगा, जैसे आपने बोला कि जो मुहिम चलाने की आप बात कर रहे थे, जैसा माधवी भी कह रही थी कि हाँ ऐसा कुछ करना चाहिए कि आप फिल्में दिखाएं और एक फिल्म लिटरेसी का एक मूवमेंट शुरू करें या सरकार से बात करके ऑडिटोरियम्स वगैरह बनाने की बात करें। हम एक फेस्टिवल हैं, हम खुद जूझते हैं जो फेस्टिवल में फिल्में आती हैं उनको थिएटर में दिखाने के लिए, थिएटर हमें हायर करने पड़ते हैं और उसमें हमसे कई सारी चूक हुई है, बहुत लोगों ने हमें परेशान भी किया उसमें। Yeah, I was saying ki Lyft India wanted to open a cafe, right? It's in the pipeline process. Yes, so, yes. ye cheez hum wahan pe implement kar sakte hain, you know? We have a lot of plans. Lyft India Karma, Lyft India Auditorium, Lyft India Workspace, whole academy. It has everything under one umbrella, in fact. That's the plan in the long road map, which we hope that we get good sponsors and good funders for all our plans and the roadmap, and we are able to do. And Ajit ji, main bilkul chahunga ki aap jo isme hame yogdan aur hamara margdarshan isme kar sake, to bilkul it's an honor for us. Main aapki hausla afzai ke liye aakhri udaharan dunga ki Hindustan se culture mein jadi ek aadmi ko Magsaysay award mila hai, Magsaysay award bahut badi cheez hai, तो कल्चर में यदि एक किसी को मिला है तो वो है केबी सुबन्ना, कर्नाटक के हेगुडू गांव में। उनका क्या कंट्रीब्यूशन है, उनको क्यों मैग्सेसे अवार्ड मिला? यही फिल्म लिटरेसी उन्होंने 1970-80 के दशक में, 80-90 के दशक में उन्होंने शुरू किया कर्नाटक के गांव में। वो क्या करते थे सुबन्ना, वो कुरोसावा की राशोमन और मान लीजिए गोदार की ब्रेथलेस और इस तरह का वर्ल्ड का जो टॉप सिनेमा है वो लेकर किसानों और मजदूरों के गांव में जाते थे, बीच में जाते थे, और वहां एक आदमी कन्नड़ में, चूंकि किसान और ये सब अंग्रेजी नहीं सबटाइटल पढ़ सकते, तो वो किसान मजदूर अपना खेतों में काम करके आए और उन्होंने खाना उना खाया, तो रात के 9:30 बजे फिल्म का एक शो होता था गांव में और उसमें वो फिल्म चल रही है, जैसे राशोमन चल रही है कुरुसावा की, और वहीं पर एक कन्नड़ में उसकी रनिंग कमेंट्री करता था कोई, जो उन किसान मजदूरों को। तो आप देखिए कि वर्ल्ड का जो बेस्ट सिनेमा है उसको केवी सुमन्ना किसान और मजदूरों के बीच ले गए। इसी काम के लिए, कल्चरल इंटरवेंशंस के लिए उनको मैग्सेसे अवार्ड मिला। वो काम अभी अधूरा है, यदि आपका लिफ्ट इंडिया फेस्टिवल इस काम को आगे बढ़ाए तो इससे देश और समाज का बहुत बड़ा कल्याण होगा। बिल्कुल, हम पूरी कोशिश करेंगे और हम चाहेंगे कि आप इसमें जितना जोड़ सके हमारे साथ और हमारा मार्गदर्शन करें, तो ये अचीव करना और इस बात को कर पाना पूरा हमारे लिए ज्यादा आसान होगा। थैंक यू अजीत जी फॉर अ लवली सेशन। इतनी देर हमने बात की है, आई एम श्योर कि जो हमारे दर्शक हैं, आपके चाहने वाले हैं, वो इसको देखेंगे। एक साथ तो शायद देखना मुश्किल होगा, लेकिन रुक रुक के आधे आधे घंटे के सेशंस में इसको देख सकते हैं। ये सेशन जो है 15 दिसंबर से हम अपने यूट्यूब चैनल पे डाल देंगे, तो हमारे ऑनलाइन हमारे जो व्यूअर्स हैं वो उसको देख सकते हैं वहाँ पे। थैंक यू अजीत जी, थैंक यू वेरी मच सो मच सर, थैंक यू सो मच सर, ओके।